We are fine. Great. So all of you have studied and ready to rock today with the letters A, C, D, and people who are not speaking, can you please keep yourself on mute? Great. Today, the attendance is very low, 19 people only. Okay. Okay, it's increasing slowly, slowly. This is nice. Awesome. Yes, guys, you studied letter A. Any questions you have regarding the letter E? What have you studied up till now? So what all you have studied in letter A? Yes, who will start? Yes, Vipin, Varsha. Melanie. Yes, sir. A little noise, kind of. So, who studied about letter A? Well, see the things which we discuss in level 3 and 4, they are not supposed to discuss over here. Okay, guys, keep this discipline that whatever we have discussed in level 3 and 4, we will not discuss those things over here. This is about level 1 and 2. Okay. So yeah, Varshaji, what about letter A? What do you know up till now? What have you studied? So there are different type of A. No, but what is A basically? What do you A stands for what? Your talk. Yeah. Your talk, the way you. Okay. Anyone else had any clue? Sir, Reggio. Yeah, Reggie. A stands for actually the home and the subconscious mind. Great. Very nice. Okay. What about others? Now, if I write, only one person is supposed to talk. If I write this kind of A, what does this indicate? If I write this kind of A, what it indicates? Who would like to speak about this? This A indicates what? Is it backstabbing? No, it's not a backstabbing A. This is not a Declare backstabbing. Only one person. Now announce your name. Who are you? Lataji, yes, Lataji, go ahead. Self-deceit. Self-deceit, very true. Self-deceit. So, what is the difference between one, two, and third? You know, this, this, and this. What is the difference? The quantity of self-deceit is, volume of self-deceit is more in the first two, the last one. Yeah, the degree of Degree of self-deceit self-deceit. is more in one, In less one in and two, two. and very less in three. Okay, so when you talk about self-deceit, now someone else, please speak, other than Lataji, someone else. When you talk about self-deceit, what is the meaning of self-deceit? What is the Telling wrong to sell. Who is this? Can you switch on your camera? Yeah, who is this? Varsha. Yeah, Varshaji. What do you mean by self-deceit? You're telling wrong to yourself. Yeah, you are lying to yourself. Correct. You are lying to yourself. Very nice. Now, if you see this kind of thing,
in somebody's handwriting, what will you say to that person? This is dishonest. Yeah. Dishonest. If you say, do you think really that the person will accept your analysis? If you take self-secretive. It will be difficult for him to understand if you tell him that you are self-secretive. Not revealing the truth. He will not understand that. It's difficult to understand. Can you be better? You know, okay, what can you tell to him so that he understands? Thoda sa easy karke, thoda sa simple karke kya bol pa? Sir, the person will say that he, you want to go on a diet, but you cannot apply it. Kya? Kone hai ye? Who is that? Kavita here, sir. Baji, toh, whenever you talk, please switch on your camera so that everybody knows who you are. Okay. Yeah. Sir, we can say that आप डाइट तो फॉलो करना चाहते हो पर कर नहीं पाते हो. हाँ, ये भी बोल सकते हैं, ये भी बोल सकते हैं. और क्या बोल सकते हैं? He puts little efforts and expects more. Yes, ये भी बोल सकते हैं कि कई बार आप एफर्ट ना लेते हुए भी रिजल्ट की इच्छा रखते हो. Correct. That can also be said. Very true. What else? और क्या बोल सकते हो आप? यस, और क्या बोल सकते हैं इनको? कैन वी आस्क सर, कैन वी आस्क देम वेदर यू आर एबल टू अचीव द गोल्स यू आर सेटिंग फॉर योरसेल्फ, समथिंग लाइक दैट? हाँ, नहीं नहीं, ये उसमें आपका एनालिसिस का ये कम हो जाएगा, मतलब योर पावर विल गो अवे ना, इफ यू आस्क इन दैट वे, योर पावर विल गो अवे. You can tell him about he putting less efforts to achieve the things, or at times just wishing to get the good results. Just wishing to get the good results instead of putting efforts. Okay. Now, what if you have loop on the right side? What will be the meaning of this? It's secretive with others. Secretive. And he likes surprise gift and all. Okay. It is secretive towards other people. Very true. So what else we can tell? Confusion. Yeah. Who is that? Bully. Yeah. Secretive towards other. ठीक है. Secretive मतलब क्या क्या होगा, क्या क्या अच्छा लगा उनको? Surprise gift or something, party. Yeah, these people will like surprise gifts, surprise parties. What else? Or kya? They are more expressive. More? Expressive. More expressive, nahi. They just about suspense, surprise. Yeah, very good. Yeah. Surprise, secretive. Want to hide certain things. Want to hide certain things. Certain things from people about their actions. Correct. That can also be said. Very true. So they like reading books. They will write reading suspense. Suspense thrillers like that. Suspense book. Suspense book. उनको अच्छा लगेगा. Very true. Yeah. Somebody, Varsha ji, can you mute? Okay. Varsha ji, can you mute? There is noise behind you. A lot of noise. थैंक यू. ओके, तो मैं थोड़ा सा पूछूंगा आप लोगों में से, है ना, वही वही लोग आंसर दे रहे, विच इज नॉट करेक्ट वे ऑफ लर्निंग दिस. ओके, सो दिनेश कुमार जैन, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन 1, 2 and 3? व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन 1, 2 and 3? दिनेश कुमार जैन, कैन यू प्लीज टेल? या सर, आई हैव नॉट रेड द चैप्टर, आई एम नॉट अवेयर ऑफ इट. ओके, कैन यू जस्ट रेज द हैंड ऑल द पीपल हु हैव गॉन थ्रू द चैप्टर, so that I will be picking and choosing the people. Okay, so Mansi is there. Okay, how come wait, only 2-3 people? Unbelievable. Okay, Deepak ji, Deepak Tiwari, please tell us. Deepak Tiwari, please tell us.
Yeah. Deepak Tiwari, please tell us what is the difference between 1, 2 and 3. Deepika Tiwari, sorry. Oh God. Deepika. Deepika. Yeah. Yeah. Deepak Tiwari is also there. Deepika is also there. Deepak. Go ahead. So, first one is actually I think all three of them are secretive to other people. Correct. So this is O, right? O. This is O. This is O. Okay. So the first one will be a little less in being secretive, and the third one will be the little more on the side of being secretive, more secretive. Very nice. Very nice. So degree intensifies the secretiveness. Yes. Okay. And they would like to give secret gifts to other secret parties, like to watch secret suspense movies. Yeah. They like to keep suspense. Yeah. They like to scare people from coming behind as well. You know? So PJ, they like to hide. PJ PJ, we are not aware, but yes, this thing will happen, you know, where they will create suspense. They will hide somewhere. They will jump onto you and all. Okay, these things will happen. Now, what about this? What if somebody has this kind of formation? Who will tell other than Deepika? Please raise your hands, people. Other than Sarthak. Yeah, Kishore Chandra ji. Kishore Chandra, please tell us about what is the meaning of this O. और इस प्रकार के जो लोग होते हैं वो दूसरी बातों को गांठ बांध के रख लेते हैं। और बेहतर बताओ थोड़ा सा, समझे बाकी लोगों से समझेगा, मतलब थोड़ा सा ऐसे ऐसे एनालिसिस नहीं कर पाएंगे ना, क्या करते हैं एग्जैक्टली ये लोग? दूसरों से बातें पूछते हैं और अपने पास ही रख लेते हैं, जितनी जरूरत होती उतनी बात ही दूसरों से शेयर करते हैं, उससे ज्यादा शेयर हो जाए। ये रॉन्ग एनालिसिस है, ये रॉन्ग एनालिसिस है, है ना? आपने पढ़ा है चैप्टर? पढ़ा तो था। ठीक है, ठीक है, ये रॉन्ग एनालिसिस अभी समझ लो आप। अभी समवन विल टॉक, सो लेट्स गिव चांस टू शर्मिला। या शर्मिला जी बोलिए। ही इज अ लायर, इज अ पैथोलॉजिकल लायर, सो ही विल बी टेलिंग लॉट ऑफ फॉल्स स्टोरीज। Pathological liar. मतलब क्या होता है ये? From one lie he goes to another lie and keeps on inventing new lies. तो कुछ दिन, हाँ, कुछ देर के बाद ये खुद ही भूल जाते कि वो सच क्या था और झूठ क्या था, ठीक है? Yes. तो ये समझ लो, ये झूठ बोलने की संभावना, बहुत झूठ बोलते हैं, चीजों को बना देते हैं, चीजों को घुमा देते हैं, और कुछ देर के बाद ये खुद ही भूल जाते हैं कि क्या सच है और क्या झूठ है। इसको बोला जाता है लूप इन लूप। वर्षा जी करेक्ट, लूप इन लूप, सही बोल रहे हो, वेरी नाइस। अब हम लोग दूसरी तरफ जाते हैं। अगर आपका ए इस तरह से है तो इसका मीनिंग क्या? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस ए? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस ए? Correct. Let me give the chance to someone. Please raise your hand. Zabin Khoja. Please. What is the meaning of this? This means they will backstep. They will follow divide and rule wala policy. No. Divide and rule wala policy. They divide. They divide and then they dominate others. हाँ, तो ये backstabbing क्यों बोला है कि कहीं ना कहीं वो आपके विश्वास को धोखा देने की संभावना है, धोखा देते हैं, है ना? Backstab. Correct. Very nice. Good. Thank you. So now let's understand. Okay, now I am going to make you aware about a few more tips as well about. Okay. So what if somebody is doing this kind of thing? What is the meaning of this? I will pick somebody this time. Yeah, Mansi Gupta. What is the meaning of this A?
Oh, Mansi Deshpande. Any one of you. Please unmute and ask the question. Yeah. Who is this? So this is Mansi Deshpande. Yeah, Mansi ji, boliye. So this is a stretched A. This is a stretched A. What is the definition of stretched A? When you will say that A is stretched A. A ko stretched A kab kaha jayega? Yeah, Mansi, what is the definition of stretched A? So jab uska jo circle ka diameter hai, that will be more than. When the width of the A is greater than the height. Theek hai? When the Are you getting it? When the width of A, this is the width, is greater than the height. This is the height. So whenever you have the width greater than the height, you will say it's a stretched A. So agar stretched A rehta hai kisi ka, to insan kya karta hai? Yes, Mansi? So wo insan thoda lethargic ho jata hai. Ek jagah pe zyada der baith sakta hai. Okay, what else? Uska basically he can sit at one place for a large time. Slow hota hai, alsi hota hai, ek jagah pe zyada der baith sakta hai. Theek hai, baithta hai, usko aaram se kaam karne ki ichcha rehti hai. Okay, slow. Theek hai, now what about, yeah, this is comfortable. What about this kind of A? What if somebody has this kind of A? We will go to Sunita Mehta for this. Yeah, Sunita ji, please go ahead. Sunita ji, unmute kiji. What is the meaning of this A? Second, aap unmute karke boliye na. Sunita Mehta, what is the meaning of this A? They're talkative people. They say, why it is, why they are talkative? Why these people are talkative? Sunita ji? It's a stretched day, no? Why this is a stretched day? When will you say that A is a stretched A? Okay, I'm muting you. Just observe. Somebody else will answer this. Okay, who else wants to answer this? Reena Jain. Yeah, Reena ji. Go ahead, unmute yourself and speak. Oh, switch on your camera. Yes, sir. Yes, sir. Ye log bahut hi zyada ek jagah par baith ke kaam kar sakte hain. They can sit for long hours to work. Reena ji, watch again, watch again. What kind of A is this A? Jo main A bana raha hu, wo kis tarah ka A hai, wo dekhiye. What is the kind of A is this? What kind of A is this? Jab ye sir, ek oval shape hai jo niche se ja raha hai aur beech mein gap zyada hai. Ye ghar se bahut zyada matlab attach hote hain. What is the type, you know? First we had this kind of A. This is the slim A, sir. This is called as squeezed A. Okay. Squeezed Remember A. The terminology is squeezed A. Jab squeezed A hoga, to kya hoga? So they can sit on one place for long hours. Is it? Phir stretch A mein usme farak kya hai? What is the logic? Sir, isme wo thoda sa peeche ki taraf tha, uski jo wo tha, oval tha, wo lethargic shape mein tha, lamba tha, wo lengthwise. Aur isme? Nahi, to iska logic kya hai? Why these people will sit at one place for longer time? Sir, ye bilkul pichka hota, bahut conscious rehte hain, apna kaam jo hai puri tarah se karna chahte hote hain, ek hi jagah. Agar humne aapko pichak diya, आप सोफे पे बैठे हो और दो लोगों ने आपको पिचक दिया, तो क्या आप उस सोफे पे ज्यादा देर बैठ पाओगे? कि उठने की इच्छा होगी आपकी? Not exactly. You will like to get up, right? Because you are not comfortable anymore, right? No, so they are not comfortable actually.
हाँ तो यही तो ए का हो गया ना, तो ए भी तो पिचक गया है, पिचक गया है तो क्या हो जाएगा, विल दे सिट फॉर वन प्लेयर लॉन्गर टाइम, ये लोग थोड़े स्लिम रहते हैं, कॉन्शियस होते हैं अपने लिए. ओके ओके ठीक है. यू हैव आल्सो नॉट गॉन थ्रू द नोड्स, लेट्स गो टू दीपिका तन्वर वंस अगेन, लेट्स सी शी इज आल्सो ईगर टू टॉक अबाउट दिस. या दीपिका जी प्लीज गो अहेड. So this is a squeezed A. So these people don't like to sit at one place for a longer period. Correct. And they want appreciation. So whatever they wear, whatever they do, they keep, they'll keep on asking others about it. क्या मैं सही लग रहा हूँ या क्या मेरा सही है ये. Correct. Very true. What else? And they are busy all the time. They are working, yeah, working, restless. Working. Yeah, they're restless. They cannot be at one place for longer time. Okay. Great, very nice. Okay, thank you. Now I'm going to ask you another question regarding the different kind of A again. Okay, now what if the A is like this? Okay, this is, what about this A? Who will like to answer now? The rest of the people, please contribute. When you come over here, be prepared. Try to contribute. Yeah, Shailesh ji, go ahead. Shailesh ji, Shailesh Sharma. Shailesh Sharma. What is the meaning of this A? Actually, I have not read today. I'm okay. Not prepared. No, sure. Shraddha Shetty, what is the meaning of this A? So I'm not prepared, but what I've noticed is it unfocused? No. Don't try over here. यहाँ पे आप पढ़ाई करके आओ और जो भी पढ़ा है उसका, क्योंकि इतने सारे लोग आते हैं ना, तो we don't want to waste the time of other people. So be prepared. I'm not prepared. Not an issue, but next time यहाँ पे आ रहे हो आप इसे तो prepare होके आओ ताकि सभी का फायदा हो, आपको नया सीखने को मिलेगा, ज़्यादा सीखने को मिलेगा. अगर आप ऐसे आ जाओगे ना तो मैं बेसिक्स में आपको रख दूंगा और आपको लगेगा कि मजा नहीं आया और मुझको भी मजा नहीं आया ना, मेरा भी टाइम वेस्ट होता है ना फिर. तो बी प्रिपेयर्ड व्हेनेवर यू आर कमिंग, ट्राई टू रीड समथिंग, है ना. तो बिना इसके मत आओ आप सभी लोग. मैं तो पूछूंगा सभी से. ओके, हु एल्स इज देयर हु इज, ओके नाउ या कविता, answer the question. What is the meaning of this A? Sir, they are chatterboxes. Never we should say our secrets to them. They are very talkative, cannot keep secrets. Correct. They are talkative. And why they are talkative? What indicates they are talkative? Over here, kya darshata ki wo talkative ka zyada hai? Openness. Their upar ka jo curve hai, wo line ko touch nahi ho raha hai. जहां पे भी ये ओपन हो जाएगा, दिस पीपल विल बी टॉकेटिव. ओके, ग्रेट. चलो नेक्स्ट अपन जाते हैं और एक ऐसे ही लेटर के ऊपर. आप सबको इसका मीनिंग पता है, दिस ए, एवरीवन नोज इट. दिस इज द ए वेयर देयर इज अ लेफ्ट स्टिंगर. व्हेनेवर यू हैव स्टिंगर इनसाइड द ए, यू टेंड टू लाइक द स्ट्रांग पर्सनैलिटीज. यू आर अ स्ट्रांग पर्सन. And this is known as the grudge towards the opposite sex. Okay, just remember this. Now, we will go for the next letter, that is letter C. Now, who will explain the letter C? What is the meaning of letter C? C ka meaning kya hoga? Who will like to talk? So many. Okay. Again, the same hands I'm seeing, watching. What are the other people? Who is there? Kiska number aana chahiye? Who? Yeah, Rajesh ji, are you ready? Rajesh Kumar, yeah, Rajesh, can you talk about what is the meaning of C? Rajesh Kumar, okay, I don't know the name of this person. Okay, the 4-3-A-0. Okay, what is your name and what is the meaning of this C? What is the meaning of C? C ka meaning kya hai?
Yeah, Mansi, what is the meaning of see? Hello, am I audible, sir? Yeah. Yes, sir. Sir, this means one's social capabilities, how social they are. C is for social behavior. Yes, sir. Okay, and what if you write this kind of C? Sir, this person is very manipulative, you can say. Correct. Won't get to the point. Okay, so this is a question for all of you. What if I write this kind of C? Sir, can I answer? Yeah, of course. You are the only person who is unmuted. Yes, sir, this is a very mechanical C. Correct. So what will be the meaning of this? Sir, it would mean that the person is doing all the social activities as per a very methodical way. That, okay, you do anything in a particular manner. It won't be spontaneous. So this person will be rule-oriented. Yes, sir. Yes, sir. Rule-oriented, you know. So as per the rule, he will do. Okay. Yes, sir. So, yeah, great. Very nice. So you have the C as well. We'll not go into deep depth of C. We will be studying a D. So another person, what is the D basically? What is the meaning of D? What is the meaning of D? You know? We'll have to talk the meaning of D. Other than the, these, I see only few people has a hand raised. What about others? No. Why are you not answering the questions? How? What are you? What is the purpose of you over here? No. What are you trying to achieve? You guys are here. Okay, Sharmila, what is the meaning of D? What is D basically? Sir, D is your mental, physical self. Okay. The image you have about your own body in your mind, basically. Correct. Your self-image in your mind. Correct. So your self-image, the way you perceive yourself mentally, right? Yeah. Very nice. Very good. So what about, what is the difference between the second and third? Second D and third D, what is the difference between them? The second one gathers a lot of information by reading and by other sources about how to keep himself fit. Okay, once again, I'm making this again. Just watch and observe. Now, this is what I'm going to write. This is the D. This is the D. So, what is the difference between one and two? The loop stands for the sensitivity about his body, and he's sensitive to criticism. Correct. Two is sensitive to physical criticism. One is not. What if I draw this kind of D? What is the meaning of this D? Number three. It is retraced D. Okay. What it means? I'm not sure what it means. Yeah, let's go to Zabin. Yeah, Zabin, what is the meaning of this third D? Okay, sir, this person is very much comfortable in his physical and mental self. He is not criticized what others are speaking about him. He's very much confident. When we talk about retrace, what is the definition of retracing? What does retracing indicates? What is retracing basically? Who would like to answer this? What is retracing? What is retracing according to you? Retracing ka meaning kya hota hai? Zabin ji kya hota hai? Retracing ka meaning kya? What is the meaning of retracing? You have the retracing in G. You can have retracing in H. You know? You can have... This person has some thoughts. Now, what is the meaning of retracing? When you retrace, what happens in the retracing? I'm not sure, sir. Who is aware about retracing? Okay. Yeah, Kavita, what is retracing? Not ready to accept new ideas. Okay. Going on beaten path. They follow the beaten path. Retracing basically means control. You require a lot of control to follow the same path and come back.
So whenever you have retracing in the handwriting, it means the person is controlling. It means the person is not open for a lot of ideas. He tries to follow the beaten path. So here the person is stressed. Whenever the retracing happens, there is an acute angle of formation at the top. अभी बहुत एक्यूट एंगल होता है, उस एंगल के कारण आपका स्ट्रेस लेवल जो है वो बढ़ जाता है. सो रिट्रेसिंग विल ऑलवेज फोर्स यू टू बी वेरी स्ट्रेस्ड. सो दिस पर्सन विल नॉट बी वेरी कंफर्टेबल विथ हिज मेंटल फिजिकल सेल्फ, यू नो, एंड ही मे ट्राई टू कंट्रोल हिज थिंग्स डिजायर्स और वॉट एवर ही वॉन्ट्स टू डू, ही विल बी कंट्रोलिंग हिज स्टफ रिगार्डिंग द मेंटल फिजिकल सेल्फ. ओके, ए सी डी एंड ई. Let's check about E as well. What is the difference between this E and this E? 1, 2, and 3. What is the difference between first E, second E, and third E? Who will like to explain? I don't see my other hands up. You know, I don't know what, why these people are not studying and coming. Who will like to answer? Who's there? Reggie, are you ready? Yes, sir. Yeah. So, what is the difference between 1, 2, and 3? The first E depicts that the person is a good listener. Correct. Good listener. And second is like he would be selective listener. He would like to listen whatever is like selective. Correct. And what about third? Third is something where the person will say yes and yes and just pretend to listen, like he is not actually listening. So you can say he's a bad listener. Yeah. Yeah. Sort of. So if somebody is a bad listener, what will be your analysis to that person? I would say you would have to give more focus. You need to be more focused. कौन सा analysis जिससे उनको मजा आएगा? If you have this kind of E, so which why a person becomes like this? What is the reason behind this kind of E? Why a person will like to write this kind of? What is the reason? उनको शायद वो जो topic है वो interesting नहीं लगता रहेगा, इसके लिए वो मुझे ऐसा लगता है, पता नहीं. So it does it. You mean to say if you go to the discussion of computer engineering, you will be like this for the rest of your life? Because that topic is not interesting you for you, right? Yes. So, what is the difference between this and that? Who will like to talk about this? Why a person has this kind of E? इंसान ऐसा E क्यों बनाता है? क्यों बनाता है third number वाला E? किसका E ऐसे हो जाता है? Okay. I see same hands again. We'll go for Mansi this time. Yamansi, why a person becomes this kind of writer? So, sir, when a person in his childhood, he sees that his father did not fulfill whatever he had promised. Correct. So, he then shuts out everybody else because he sees that they are not fulfilling promises. Correct. When a person has seen that his father has not fulfilled his promise, so he don't want to listen to the promises anymore. So, ये बोलता है कि आप जो है वो शांत रहिए. I am not interested in your BS. Okay. Now, what will be the analysis? आप क्या क्या उस इंसान को बोलोगे मानसी? What all you will tell to that person? He has stomach problems like correct. Acidity or indigestion. Write it down, guys. Acidity and indigestion is what they suffer. Stomach issues. Specially कहाँ पे? Specially कहाँ पे? Sir, I don't know this. Specially जब वो घर पे जाएंगे कहीं बाहर से, when they travel back to their hometown, उनके फादर के घर पे जब जाएंगे तब एसिडिटी बढ़ जाएगा. If they leave their father's place, एसिडिटी क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा. ये बोला था ना, ये बताया था. So whenever they travel, आप में से किसी का है इस तरह का E और कुछ बताना चाहेगा हम लोगों के साथ? Do you want to share something with us? So this E, whenever they go to their hometown,
acidity increases, stomach upset increases, issues increases, and their issue of stomach is there in their life for all the time. वो उनको problem रहता ही है. Okay, what else? और क्या मानसी? सर उनको कान की तकलीफ भी हो सकती है in future or they can suffer the ear issue as well. Very nice. और क्या आप में से किसी का है क्या, जरा बताओ अगर रहेगा तो किसी का प्लीज शेयर. इसमें कुछ बुराई नहीं है, बहुत लोगों का रहता है. हमारे फादर्स ने बहुत प्रॉमिसेस मिस किए. उन्होंने बोला कि देख अगर तूने उसको हाथ लगाया तो मैं तुम्हारी पिटाई करूंगा, और उन्होंने आके पिटाई नहीं की तो प्रॉमिस फुलफिल नहीं किया तो आपका ई ऐसा बन जाता है. व्हाट एवर ही सेज इफ ही डजंट फॉलो देन यू हैव दिस काइंड ऑफ. ओके व्हाट एल्स? या अनंसी गो अहेड. और क्या सर? आई हैव वन क्वेश्चन. या गो अहेड. या अगर उनका लिसनिंग का प्रॉब्लम है तो स्टमक इश्यूज क्यों होंगे ऐसे लोगों को? ओके वेरी नाइस वेरी नाइस. लिसनिंग का प्रॉब्लम और स्टमक इशू का क्या रिलेशन है? किसी ने स्टडी किया इसका? मैंने हमने एक लेक्चर में एक्सप्लेन किया, फिर भी हैज समबडी स्टडीड दिस? शर्मिला आपने स्टडी किया इसको? अच्छा रीना जैन. ओके रीना जी एक्सप्लेन कीजिए क्यों उनको स्टमक के प्रॉब्लम होते हैं. कान की बात कर रहे हैं, स्टमक कहाँ आ गया? हाँ सर उसमें क्या होता है, जितना उन्होंने सुना होता है वो कहीं ना कहीं वो अपना उन चीजों को अपने अंदर ही स्टोर करने की कोशिश. अरे रीना जी ये आप कहाँ से पढ़ के आते हो ये सब चीजें? फ्रॉम वेयर हैव यू स्टडीड दिस? ये आपने पढ़ाई की है नहीं की है? आपने वीडियोस देखा है नहीं देखा है रीना जी? देखा है. तो ये स्टोर वोर का क्या बात किया? मैंने तो स्टोर का बात कही किया ही नहीं है. ये चीजें स्टोर करके रखते हैं जितने भी सुनते हैं. तो देखो आप सब लोग, आप जो ब्रीदिंग करते हो वो ब्रीदिंग को कंट्रोल आपका डायफ्राम करता है. आपका जो पेट है उस पेट के जस्ट ऊपर वो डायफ्राम रहता है जो आपके, अगर कोई डॉक्टर है तो प्लीज वर्षा जी आप हाँ बोल देना इसको चीज को. तो डायफ्राम जो है वो कंट्रोल करता है आपकी ब्रीदिंग को. और जब आप कुछ चीज सुनते हो जो आपको नहीं सुनना है तो आप बहुत इरिटेट होती हो. वो इरिटेशन के कारण वो जो आपका डायफ्राम है ना वो ज्यादा कंप्रेस हो जाता है. उस कंप्रेशन का प्रेशर आपके स्टमक पे आता है जहाँ पे आपकी जो एसिड सिक्रेटिंग ग्लैंड्स है वो ज्यादा एसिड सिक्रेट करते हैं और इस वजह से वो पेट खराब होता है. पेट का रिलेशन वहां पे आ गया. समझा अभी सब लोग? एवरीबॉडी गॉट इट? तो सुनना, इरिटेशन, डायफ्राम, प्रेशर, एसिड का सिक्रेशन ज्यादा, स्टमक के इश्यूज ज्यादा. जितने भी लोग अभी इस जगह पे मौजूद है, जिस किसी का भी स्टमक का प्रॉब्लम है, जिस किसी का भी अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ है, हर्निया का ऑपरेशन हुआ है और एसिडिटी का इश्यू है, इंडाइजेशन का इश्यू है, इन सभी लोगों के प्रॉब्लम्स किसके साथ है? किसके साथ है? इनके सभी के प्रॉब्लम किसके साथ रहेंगे अकॉर्डिंग टू यू? एक मिनट, लेट मी अलाउ यू टू चैट. वेदर म्यूट. ओके तो किसके साथ रहेंगे? इफ यू कम टू नो यू हियर कि मुझको पेट का तकलीफ है, मुझको हर्निया का ऑपरेशन हो रहा है, मेरा अपेंडिक्स का ऑपरेशन हो रहा है, एसिडिटी बहुत ज्यादा होता है, मेरा क्या बोलते हैं उसको, मूड व्याध को क्या बोलते हैं, आई डोंट नो द वर्ड यू नो इन द हिंदी, हिंदी मतलब इंग्लिश में आई डोंट नो द पाइल्स. या पाइल्स, अगर किसी को पाइल्स का तकलीफ है तो इस आदमी का तकलीफ किसके है, किसके साथ है? व्हाई दीज थिंग्स आर हैपनिंग टू हिम? या इफ यू हैव द इश्यूज विथ योर स्टमक, विथ योर यू नो अपेंडिक्स, सो एक्चुअल तकलीफ किसके साथ है? वेंकट राम जी स्ट्रेस नहीं होता है, वो मेडिकल का बात है, यहाँ पे तो सबकॉन्शियस की बात कर रहे हैं. यस चनम्मा एंड लॉयड करेक्ट, द इश्यू इज फादर. क्योंकि आपका स्टमक क्या दर्शाता है? स्टमक दर्शाता है फायर. स्टमक दर्शाता है फायर. एंड व्हाट इज फायर? द सन, द एस यू एन सन, सूर्य आपका फायर है, आपके फादर आपकी फायर है.
आपके फायर जो है, फायर इन बेली का मतलब होता है आपकी काम करने की ताकत, इस इंसान के बेली में बहुत फायर है, बहुत ताकत है, ज्वालाग्नि है, ज्वालाग्नि है ना, जठराग्नि, ज्वालाग्नि जो है ना, तो ये सब चीजें फादर को दर्शाती है। तो जब भी आपको कोई इंसान बोलता है कि मुझको पेट की तकलीफ है, तो समझ जाओ कहीं ना कहीं उसके रिलेशनशिप ही फादर कैसे है, अच्छे नहीं है। तो ये फादर के साथ रिलेशनशिप एंड स्टमक का बहुत गहरा संबंध है। तो यहाँ पे भी वही चीज हमको दिखती है, ठीक है। Here also we see the same thing. Great. अरुणा जी को हम लोग थोड़ा सा बात करने को अलाउ करेंगे। अरुणा जी, अरुणा, yeah, she says that she has this kind of issues already. Yeah, Aruna, you want to share something? Yes, Aruna ji, boliye. Hello. Yeah. Yes, sir. Sir, I face all these problems. Those. Yes. Which you so, have told is, I don't know the reason, but now. The reason is. I don't know. I don't see your picture. Where are you? I don't see your video. Where are you? Sir, it's okay. Sir, actually. No, it's not okay. We all want to see each other because this is the only way we know each other, right? You all should be ready to share your video. You know, in this. You should be ready, be professional. अगर क्लासरूम में आते तो कैसे आते हैं? Yes, वैसे ही आओ, वैसे ही व्यवहार करो, वैसे ही बात करो। Yes, बोलिए, वरुणा जी, you are saying something. सर, मुझे पता नहीं था कि ये जो problems है उसका reason father है, लेकिन अभी पता चला है, लेकिन but you are true, I can correlate. Yeah, so can you share a bit, you know, so that people will analyze more in future. Actually, sir, problem बचपन से है. मैं अलग तरीके से सोचती हूँ, मेरे फादर अलग तरीके से सोचते हैं, तो हमारा थिंकिंग क्लैश हो जाता है, तो वो एज के साथ साथ वो बढ़ जाता है, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा कंट्रोल कर लेती हूँ, वो कंट्रोल नहीं कर पाते। ओके, फ्रॉम देयर साइड इट इज एज इट इज, आई एक्चुअली चेंज माई सेल्फ, दैट्स ऑल। तो देखिए, ये ऐसा होता है जो हमने अभी बात किया, जब भी आपका ये हो जाएगा कि आप फादर के साथ इश्यूज हो जाएंगे, वहाँ पे आप बाय डिफॉल्ट आपका जो स्टमक है वो आपको तकलीफ देना चालू कर देगा। तो फादर अच्छे है या बुरे है वो भूल जाओ, फादर अच्छे है बुरे वो भूल जाओ, आप उनको माफ कर दो, छोड़ दो, लेट गो ऑल इमोशंस, यू नो, डोंट बी अटैच्ड विथ योर फादर मेंटली, be loving, gracious, with the gratitude feeling, love him, and that is the only way your stomach will solve all the issues. Aise haath jod do har saroj savare aur bolo ki I love you, I forgive you, I thank you, you know, all those five affirmations which you do. So let go all emotions, let go all the feelings which are negative towards your father, because ye graj, ye gussa ek aisi cheez hai jo उसको खत्म करती है जिसमें वो रहती है। आपको आपके डैड के ऊपर गुस्सा है तो डैड को कुछ नहीं होने वाला, आपकी बॉडी में तकलीफ होने वाली है, तो व्हाई टू यू नो कीप दैट ग्रज फॉर सो मच ऑफ टाइम, लेट इट गो। वो जैसे अच्छे जो भी है, देखो उन्होंने जो किया आपके साथ वो उनका मेंटल ब्लॉक है, क्योंकि उनके पेरेंट्स उतने हायर अचीवर नहीं थे, उनके पेरेंट्स उतने बड़े नहीं थे, उनके पेरेंट्स को उतना नॉलेज नहीं था, लेकिन आपको तो है, आप तो इतना सीख रहे हो, why you have to keep that grudge again, let it go, just move on. अपने फादर को छोड़ दो मेंटली और दूसरा कोई फादर फिगर ढूंढ लो जिसको आपको अच्छा लगता है, एंड यू नो जस्ट एक्सेप्ट एनर्जी फ्रॉम दैट पर्सन, दैट फिजिकल फॉर्म, एंड से थैंक यू टू हिम एवरी सिंगल डे, थैंक यू, लव यू, फॉरगिव यू। ओके, ग्रेट। सो रेजी हैज अ क्वेरी रिगार्डिंग ए एंड ई, लेट्स हियर फ्रॉम हर। What is the query? Yes, Reji ji, क्या query आपका? सर, मैं आपको WhatsApp कर सकती हूँ, because जो A और बोलिए ना, पहले तो बोल के बोलिए तो हमको समझेगा कि क्या समझ query आप। क्योंकि मुझे capital A में एक जानना था, जो हम लोगों को सिखाया गया था पहले, A जो लिखना होता है, capital A। E या capital A? Capital A। तो कैपिटल ए तो हमने आज किया ही नहीं, कैपिटल का तो बात ही नहीं कर रहे हम लोग। नहीं, मैंने जब जो मतलब ऑनलाइन कर रही थी तो मुझे एक डाउट था, तो मैं वो पूछ सकती हूँ आज की बात में? पूछो, पूछ लो। ए में सर जैसे एक एंगल टाइप होता है,
मतलब उसको मुझे जानना है कि वो क्लॉ है क्या, मतलब वो मेरे हैंडराइटिंग में कभी कभी आता है, तो आई डोंट नो वेदर इट इज अ क्लॉ. और मैं आपको दिखा सकती हूँ, अगर ए में क्लॉ होने के दो तीन तरीके मैं बता देता हूँ. देखो ए में क्लॉ ऐसा हो सकता है, ए में क्लॉ ऐसा हो सकता है, ठीक है. ए में इसके अलावा कोई क्लॉ आपको नहीं दिखेगा. आर यू गेटिंग इट? ओके, सो दीज आर द वेज 1, 2, and 3 कैपिटल की बात अगर कर रहे हो तो. सर मैं आपको भेज सकती हूँ क्या व्हाट्सएप अभी? कि इसमें से मैच नहीं होता क्या 1, 2, 3 में? नहीं नहीं, तो क्लॉ नहीं है आपका फिर, ठीक है. ओके, आप भेज के रखो, लेकिन द क्लॉ इज नॉट देयर इन योर हैंड. ओके, मुझे सेकंड क्वेरी ये है कि ई में आपने एक बार बताया था कि जो दो सी अगर हम लोग रखते हैं तो वो जो ई फॉर्मेशन होता है कल्चरल वाला, दो सी अगर साथ में रखते हैं, ओके, तो सी के जगह पे अगर एंगल है, दो एंगल ई है कैपिटल में, तो क्या होगा उसका एनालाइजेशन? वो वी विल डिस्कस इट आफ्टरवर्ड्स, नो इश्यूज. ओके, है ना, कुछ प्रॉब्लम, ठीक है. सो लेट्स गो इनटू द सैंपल्स एंड लेट्स अंडरस्टैंड व्हाटएवर यू हैव स्टडीड अप टिल नाउ अबाउट द लेटर ए सी डी एंड ई इन द हैंडराइटिंग. कैसा होता है, क्या दिखता है, वो किस तरह का है, लेट्स चेक इट आउट नाउ. ओके, let me show you, this is not opening. Mansi's question is there. Mansi is asking, sir, if the letter is written in different style, then can we say the multiple types of traits are present? Yes. Okay, Aruna Shivam, I don't understand the diaphragm thing. Okay, so let's, I'm going to ask Varsha Vora to, you know, just explain you what is the diaphragm. Varsha ji, unmute karke boliye ki kya diaphragm hota hai aur kis tarah se breathing hota hai. She's a doctor. Yeah, Varsha ji, please. Hello. Yeah. Diaphragm, it separates the chest from abdomen. And whenever you take a breathing inside, it goes down. It fills up the lungs. Means phephde bhar jate. And it goes down. And when your expiration comes, means jab aap saans chhodte hai, to diaphragm upar aata hai. ठीक है, तो तब जब आप स्ट्रेसफुल हो जाते हो तो वो प्रेशर एग्जर्ट कर देता है आपके. हाँ, जब ही हाँ स्ट्रेसफुल होता है, then it goes more down. Correct. And that is where the acid secretion is more, and that that's is why, yeah. You get acid. And many times because of that stress, even the brain, the higher function gets affected. It's the cerebrum. Varsha ji, that's enough. You know, we don't want to do. Thank you very much for your sharing though, but. हमको अभी बाउंसर जाएगा इसके आगे, तो ठीक है. थैंक यू, ग्रेट. सो थैंक यू. लेट्स नाउ गो इनटू द सैंपल्स एंड चेक व्हाट यू हैव स्टडीड इन द हैंडराइटिंग. कैन वी सी इट इन द हैंडराइटिंग? ओके, तो अभी ये सैंपल आया है हमारे पास. ये सैंपल शेयर किया है सुनीता मेहता ने. सो इनकी हैंडराइटिंग में अगर देखे तो आपको क्या दिखता है? पहले तो ए के बारे में बात करेंगे. कैन यू कैप्चर ए इन दिस इन देयर इन हर हैंडराइटिंग? ए कैसा दिखता है आपको? ये किस तरह का दिख रहा है आपको? व्हाट इज द फॉर्मेशन ऑफ ए? ऑल ऑफ यू, आई एम गोइंग टू म्यूट अनम्यूट यू ऑल ऑफ यू. ओके, जस्ट बी कॉशियस अबाउट द म्यूटिंग पार्ट. आप अगर नहीं बात कर रहे हो तो कृपया अपने खुद को म्यूट पे रखिएगा. यू ऑल कैन अनम्यूट एंड स्पीक वन एट अ टाइम. ओके, सो विच काइंड ऑफ ए दिस पर्सन हैज? Stretching and some grudges also. Grudges वाला A है. तो इनका personality correct. तो इनका personality कैसे रहेगा? How will be the personality of this person? Very active, active, thin. No, grudge. If the grudge is there, then what kind of personality this person will have? Uneasy. अरे come on guys, if grudge is there,
how the person will have as a personality. What is the strong, personality? Strong personality. And what kind of personality she will like? Opposite. What kind of personality she will like? Opposite gender. Strong personality. Kabita, mute yourself. Everyone mute yourself if you're not speaking. Okay. So now Sunita ji, can you unmute and speak with us? तो आप जो है आप बहुत स्ट्रांग हो, आपको भी सामने जो लोग है वो अगर स्ट्रांग है तो आपको अच्छा लगता है, यू नो यू लाइक स्ट्रांग पर्सनालिटी. आर वी करेक्ट और रॉन्ग? यस सर, एब्सोल्युटली करेक्ट. और इनका और एक एनालिसिस है आपके बारे में कि ये बोल रहे हैं कि आप जो है यू डोंट सिट एट वन प्लेस फॉर लॉन्गर टाइम. आप बहुत एक्टिव है, बहुत बिजी रहते हैं, कुछ ना कुछ काम करते ही रहते हैं. आर वी राइट और रॉन्ग? ट्रू, एब्सोल्युटली ट्रू. करेक्ट, वेरी नाइस. अभी और कोई बोलो उनके बारे में. और क्या दिखता है ए में आपको इसके अलावा? सर चन्नम्मा. यस या चन्नम्मा जी, प्लीज गो अहेड. सर देयर इज आल्सो सम ट्रेट्स ऑफ सेल्फ डिसीट. सम ट्रेट्स ऑफ सेल्फ डिसीट, कहां कहां पे दिख रहे हैं आपको सेल्फ डिसीट के ट्रेट्स? द थर्ड वन, कार्ड रीडर, द थर्ड लाइन. Card reader, okay. E, from E to A. Yeah, yeah. There is a self-deceit. Very true. And very true. Just below that form, I mean, हाँ, कई कई पे self-deceit भी है. Yeah. ये भी self-deceit में चला जाएगा. ये and भी है ना, it will also go into the self-deceit. Okay. जहाँ पे भी loop होगा. Even secretive. Secretive के लिए आपको O में जाना पड़ेगा. Yes, secretive as well. There is a O. Yeah, secretive. तो आप बोलो इनको और आप आंसर करो. सुनीता जी, दीज पीपल आर सेइंग समथिंग अबाउट यू, प्लीज गो अहेड एंड एनालाइज. यस, आई एम सीक्रेटिव बट नॉट ऑल द टाइम. आपको नहीं ऐसे नहीं बोलेंगे हम, आपको बोलेंगे कि आपको सरप्राइज पार्टीज देना अच्छा लगता है और आपको सरप्राइज अच्छे लगते हैं. आर वी राइट और रॉन्ग? यस और नो? यस यस करेक्ट. तो देखो आपको एनालिसिस चेंज करना है हमेशा. आपको हमेशा क्या करना है, एनालिसिस चेंज करना है. और आपको एनालिसिस कैसे करना है कि उसको रिलेट हो, इसको रिलेट हो, है ना. तो अभी देखो किसी ने और एक आइडेंटिफाई है कि दिनेश जी का कहना है कि इट इज ओपन फ्रॉम द टॉप. कोई एक इंसान अभी बोलेगा हु विल लाइक टू एनालाइज ओपन फ्रॉम द टॉप. ओनली वन पर्सन हु विल लाइक टू एनालाइज. कौन, नाम बोलिए. हु वांट्स टू एनालाइज? प्रदीप हियर. हे प्रदीप जी, अभी नाउ वी आर सपोज टू एनालाइज ओनली वन थिंग, ए ओपन फ्रॉम द टॉप. क्या बोलेंगे आप उसको? प्लीज गो अहेड. टॉकेटिव, मजा नहीं आया. कुछ तो भी अच्छा बोलिए जिनसे कुछ मजा आया हम लोगों को भी उनको भी. सर सर, शी लाइक्स टू टॉक अ लॉट. वेट वेट वेट, लेट हिम टॉक. नो, ही इज टॉकिंग. या प्रदीप जी गो अहेड. आपको अगर बोलना है ना तो आप बोलिए, अपना नाम अनाउंस कीजिए और बोलिए ताकि एवरीबॉडी नोज हु इज टॉकिंग. या प्रदीप. इट्स प्रदीप हियर. ही इज ओपन टू शेयर द थिंग्स. ओके ओके सर, ठीक है. ओके वर्षा जी, नाउ यू गो अहेड, टेल मी. कैन नॉट कीप सीक्रेट्स. वर्षा जी गो अहेड एंड टेल अस, हु वांटेड टू स्पीक? They have a grudge against the opposite sex. Here we are discussing A open from the top. Sir, Zaveen here. They cannot tell the secrets. Okay, sir. As she cannot keep all the secrets as well because she is open to talkative. So that's why she loves talking. But as well as she keeps some secrets, but not all secrets. Now let me. Sir, may I? Who is that? Who is that? Sarthak, apna Kabita. Yeah, Kabita. Try it. What will you say? Kya bologe aap? Sir, she wrote that unka vastu ka and tarot ka hai, so maybe according to profession unko bahut sari baatein batani padti hai aur self hiding bhi, hiding isliye hai ki kai sari baatein us tarah ke profession mein bata nahi sakte hain wo. Aisa nahi, theek hai. To aur kon hai Mansi, try it out. What will you say to this person? Aap is insaan ke samne baithe ho aur analysis karo, aisa assume karke aapko karna hai sabhi logo ko. Yeah, Mansi. What will the analysis? I would say that this person likes to go out of home a lot. Maybe they like to don't stay at home much. This is not related to open A at all.
अब क्या होता है संगीता जी, आप सुनीता जी यू बी ऑनलाइन राइट नाउ, मैं आपको मौका देता हूँ, आपसे बात करता हूँ मैं, आपको देखते क्या होता है। सुनीता मेहता या प्लीज अनम्यूट। ओके सुनीता जी, कई बार आप जब कंसल्टेंसी करते हो तो आप जरूरत से ज्यादा इंफॉर्मेशन अपने जातक के साथ शेयर कर देते हो, am I right or wrong? To some extent, yes. Yeah, मतलब जो सीक्रेट्स आपने नहीं बताने चाहिए, जो ऐसे सीक्रेट्स हैं जो शायद आपको मतलब यू नो विदाउट टेकिंग मनी आपने नहीं बताना चाहिए, तो कई बार आप बिना पैसे लेते भी वो काफी सारी चीजें उससे शेयर कर लेते हो, राइट? True. Yeah. So are you getting guys? A open palm trout and astrologer. What will happen? The person will share the secrets which he is not supposed to share in the first meeting without taking a money. तो बिना पैसे लिए उन्होंने सब उनको कभी कहा, कई बार ये भी बता दिया है कि इसको सॉल्व कैसे करना पड़ता है या इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। सो दैट इज व्हाट विल हैपन व्हेन विद ए ओपन फ्रॉम टॉप इन हर प्रोफेशन। तो जब भी आप इस तरह का एनालिसिस करोगे, रिलेटिव एनालिसिस, तो ही उनको अच्छा लगने वाला है, ठीक है? ग्रेट। नाउ लेट्स टॉक अबाउट ई। ई किस, इनका किस तरह का है? अगेन आई एम गोइंग टू अनम्यूट यू ऑल, जस्ट यू नो बोलिए सभी लोग कि इनका ई आपको किस तरह का लगता है। व्हाट इज द ई? सर चनम्मा हियर। या चनम्मा, शी इज अ गुड लिसनर। ओके चनम्मा सेज गुड लिसनर। हाउ मेनी ऑफ यू एग्री विद चनम्मा? नो, सिलेक्टिव लिसनर। हेलो सर, विपिन हियर। या विपिन, ऑल्दो आई हैव जस्ट स्टार्टेड दैट द चैप्टर्स, बट बेस्ड ऑन माय अंडरस्टैंडिंग ऑफ ई एंड व्हाट यू हैव टॉट इज शी इज अ वेरी गुड लिसनर, but it depends upon the topic of her interest. So where the topic is not of her interest, she does a, she does a selective listening. But right. generally, only one. But thing, generally, by nature, she's a very, very, very good listener. No, Vipin, she's a selective listener. Selective listener. Vipin, she's a selective listener. Okay, the kind of E she's making, it's a selective listener V. It's not a E open. ओपन गुड लिस्टनर वाला ई नहीं है इनका, सिलेक्टिव लिस्टनर वाला ई है। तो इस तरह का जब ई आपको दिखता है, सभी लोग जब आपको इस तरह का ई दिखेगा, देखो यहाँ पे ई है, यहाँ पे ई है, ये सभी ईच का जो टाइप है ना, ये सिलेक्टिव लिस्टनिंग वाला ई है। मैं आपको गुड लिस्टनिंग वाला भी ई बताऊंगा, पर राइट नाउ यू अंडरस्टैंड बाय लुकिंग एट दिस सैंपल दैट दिस इज अ सिलेक्टिव लिस्टनर ई। ओके समझ जाओ, इसके लिए ही ये वर्कशॉप है, ताकि आपको समझेगा कि हैंडराइटिंग में देखना क्या है और क्या देखने के बाद क्या बोलना है। तो सिलेक्टिव लिस्टनर मतलब शी विल बी ऑलवेज गुड एट डिस्कसिंग व्हाट शी लाइक्स। इनके इनके पसंद के बाहर का टॉपिक है तो उनको सुनने में मजा नहीं आएगा, राइट? कैन यू कंफर्म सुनीता जी? यस सर, एब्सोल्युटली। यू हैव टू बी वेरी सेलेक्टिव अबाउट योर वर्ड्स व्हेन यू आर एनालाइजिंग हर। या ऑफ कोर्स, यू शुड नॉट बी अ नेगेटिव एनालिसिस। No, you can. It depends on how much rapport you have developed with the client. Okay. Once you develop the rapport, you can tell all sort of things. Okay. So now... Sir, can we tell that she is like... Sir? Yeah, bully. I'm listening. So can we tell she likes to have her way with people, she likes to get her thoughts through... जो अच्छा लगेगा वही सुनने में उनको इंटरेस्ट आएगा। सर, आई हैव अ डाउट हियर, चनम्मा हियर। या चनम्मा, सो वन थिंग लाइक इफ वी सी द स्लैंट ऑफ द हैंडराइटिंग, इट इज समवेयर बिटवीन बी एंड सी, मोर ऑफ सी, सो इट मींस इट्स मोर एक्सप्रेसिव, एंड ए इज it is the normal one which is not open at the top, it means it is less talkative. So how no, it's not like that. They are, she's actually talkative, no? The O is open from the top. A is open from the top. She is talkative, she likes to express. The slant is B most of the time. Okay, B slant is there. She is good at expressing. And then you have the close E, a kind of E which is not close, but it's a selective listener E. So she will like to speak a lot. She will like to express a lot with her near and dear one. जब इनके पसंद के लोग आजू बाजू में आते हैं तो ये बहुत ज्यादा बातें करती है, बहुत बातें करने में इंटरेस्ट रखती है। आर वी करेक्ट सुनीता जी, बराबर बोल रहे हैं हम लोग? हाँ जी सर, हाँ जी। हाँ, ये तीनों का कॉम्बिनेशन है, समझ लो आप लोग। Okay. E open from the top, E is a selective listener, E,
BC slant and small handwriting size. ये सब का combination क्या हो जाएगा? The person will talk more when the people are around them who are, you know, with whom they are comfortable. Can we also say that he has an ending stroke? Sir, even word space is more, sir. अब इनका starting stroke भी है और ending stroke भी है. लेकिन आज ना हम लोग इस पे थोड़ा फोकस करेंगे जो टॉपिक हमने डिस्कस किए, ताकि सभी लोगों को समझेगा अलग अलग तरह की डी. अब इनका डी किस तरह का है? सर, कैन आई से रीना जैन? हाँ बोलिए ना. सर, डी के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पर जो है रीना जी, टॉक अबाउट ओनली लेवल 1 एंड लेवल 2. ओके, ओवर हियर. ओके, दिस इज लेवल 1. राइट सर. सर, ये जो अभी हमने इसके अंदर करा है लेवल वालों टू के अंदर, इसके अंदर जो डी है उसके अंदर वर्ड फॉर ऑपोजिट सेक्स दिखाई देता है थोड़ा सा. रिलैक्स, डोंट टॉक अबाउट इट. ओके ओके ओके. सो नाउ व्हेन यू टॉक अबाउट द डी, व्हाट काइंड ऑफ डी इज दिस? रिट्रेस्ट एंड ग्रज आल्सो. अरे कम ऑन, द पीपल हु आर फ्रॉम लेवल 3 एंड 4 आर नॉट टॉक अबाउट, शुड नॉट टॉक अबाउट द कांसेप्ट ऑफ 3 एंड 4 ओवर हियर, ओनली कांसेप्ट ऑफ 1 एंड 2. Okay, so now when you talk about D, what kind of D you see over here is the stretched and retraced D. Yeah. Stretched है और retraced है. Okay, stretched है यहाँ पे, stretched और retraced है, और बाकी जगह पे कैसा है? थोड़ा सा loop, हल्का सा loop है. Yeah. हल्का सा loop है, ज़्यादा retraced है. हाँ, retraced भी है, stretched भी है. तो क्या बोलेंगे इनको? Stretched D का क्या analysis है हमारे? Stretched D का analysis क्या हो जाएगा? Sir, Aruna. यार अरुणा जी बोलिए. सेंसिटिव टू फिजिकल क्रिटिसिज्म? नहीं, वो स्टेज डी का एनालिसिस नहीं है. दे आर कंफर्टेबल विद व्हाट दे आर. हां, दे आर कंफर्टेबल विद द वे दे आर. वो कंफर्टेबल होते हैं जैसे वो है, ज्यादा सेंसिटिव नहीं होते उसके बारे में. और रिट्रेस्ड डी के लिए क्या बोला गया हमने? रिट्रेस्ड डी के लिए क्या बोला है, क्या सिखाया? फॉलो द बीटन पाथ. अरे एनालिसिस क्या बोला है? What is the analysis we discussed? Controlled feelings about self, sir. Kya? Controlled feelings about self, about their self. नहीं, पर analysis में क्या सिखाया आपको? जब chapter में आपने पढ़ा तो उसमें क्या सिखाया? जब कोई retraced D करता है. Not comfortable. देखो, कोई भी इंसान जब retraced D करेगा ना, तो वो अपने कपड़े जो है वो ज्यादा अलग तरह के नहीं पहनेगा. जो भी कपड़ों के साथ वो कंफर्टेबल है, जो कपड़े उसने देखे हुए हैं, जो कपड़ों के साथ वो ज्यादा कंफर्ट फील करता है, उन्हीं कपड़ों को वो पहनेंगे. यू नो, इट्स लाइक द ट्रेडिशनल क्लोथ्स और द वे दे हैव डन अप टिल नाउ. सो व्हाटएवर दे हैव सीन बेसिकली. सुनीता जी, बराबर बोल रहे हम लोग? ज्यादा एक्सपेरिमेंटेशन नहीं होता आपका कपड़ों के साथ, बराबर ना? 50% ठीक है. सो 50% I wear clothes which I'm comfortable in, but I don't mind trying new styles also. No, that is okay. But what we are trying to say is the you don't excessively do it. You know, excessively मतलब लोग, कुछ लोग होते हैं कि बहुत ज़्यादा महंगे कपड़े पहन लेते हैं, तो बहुत ज़्यादा different कपड़े पहन लेते हैं, बहुत ज़्यादा experiment करते हैं. तो you are like okay, मतलब you won't mind because you are de-stressed, but you don't generally go for it. Yeah. By choice you don't go for it. Yeah. Yes. Okay, इनका stretched है ना, तो she is comfortable whatever she will wear, whatever she wants to wear. She stretched है, but यहाँ पर retracing होने के बाद तो she will not go for it, you know. मतलब कुछ तो भी बहुत ही अलग पहनेंगे, बहुत ही अलग का, ऐसा कुछ नहीं. जो traditional है, जो चल रहा है, वो ठीक है. दिनेश और लेस या दिनेश जी बोलिए. हाँ जी, मुझे ये query है, जैसे इनका A भी मुझे कई तरह का दिखाई दिया सेम handwriting में, open भी है और well formed भी है. Similarly D is also stretched as well as not very stretched at many इनका places. D तो consistent है दिनेश जी, इनका D ना हर जगह consistent है. देखो यहाँ पे नहीं, मैं देख रहा था कुछ जगह consistent नहीं है. बोलिए ना, मुझको word बोलिए. मेरे को काफी जगह पे वो same दिखा, दिखाता हूँ आपको. In reader there is a जैसे I could में it is not stretched and में it is not stretched. नहीं नहीं, देखो wait a minute, मैं एक एक word देखता ना. I could में it is stretched. देखो ये कार्ड में एकुड कहाँ पे है? यहाँ नीचे 6th, 7th, 8th लेंथ में. या आई कुड आई हैड, दिस इज वन ऑफ. या दिस इज वन ऑफ.
This is and this, but this, this again, this again is stretch. If you measure the height of this loop compared to the width is more. So this is again not that stretch, but it is stretched. Yes, stretched bhi hi jayega. जब इनका स्ट्रेच का कंसिस्टेंसी ज्यादा है डी में, इससे ऊपर एंड है वो भी ऐसे ही है क्या? नहीं, हाँ एंड भी देखो, अभी इसमें ना डिग्री कम है, स्ट्रेचिंग का डिग्री कम है, लेकिन ये स्ट्रेच में ही जाएगा। ये भी देखो सिमिलरली ए का, जैसे इसी एंड में ए जो है, इट इज अ डिफरेंट काइंड ऑफ ए, दिस इज एज कंपेयर टू इससे पहले प्रोफेशनल में लिखा है या किसी और जगह पे लिखा है, मतलब नाउ ये ए जो है, ये ए जो, ये भी ए ओपन में चला जाएगा। हाँ ओपन में है, बट इससे पहले एक प्रीफॉर्म्ड वो है, स्ट्रोक है, बोलिए जो अंदर से भी आएगा, लाइक इससे पहले प्रोफेशनल है, इट्स ओके, ये पर्सनल में इट इज नॉर्मल, बट कुछ जगह पे ओपन है, कुछ जगह क्लोज है, और ये विद लेफ्ट स्ट्रोक है, करेक्ट। तो ये ना इस हैंडराइटिंग में देख रहा हूँ कि बहुत डिफरेंट फॉर्मेशंस हैं अलग अलग प्लेसेस पे, डी का भी, ए का भी, हाँ ई का भी। डी तो कंसिस्टेंट है, डी ना मैक्सिमम टाइम पे इट इज अ स्ट्रेच डी एंड रिट्रेसिंग और थोड़ा सा लूप, ये दोनों में मिक्स होता है, यहाँ पे रिट्रेस होता है, यहाँ पे तो हल्का सा लूप आ जाता है ना, तो हल्का सा लूप एंड रिट्रेस, इसमें ये मैक्सिमम टाइम पे स्विच होता है, लेकिन स्ट्रेचिंग का तो कंसिस्टेंसी है। ए की बात करोगे तो यस, ए जो है उनका काफी जगह पे अलग अलग आता है जी, तो इनका अलग अलग एनालिसिस करो आप, हर एक का आप परसेंटेज निकालो, एंड अकॉर्डिंग टू परसेंटेज शी विल बी बिहेविंग लाइक दैट। अगर ए स्ट्रेच है तो उसका एनालिसिस अलग हो जाएगा, ए स्क्वीज है, तो जब आप बात करोगे उस समय पे, जब आप बात करोगे उस समय पे आपको बोलना कि कभी कभी आप ऐसे भी व्यवहार करते हो और कभी कभी आप ऐसे भी करते हो, तो वो दोनों को हाँ बोलेंगे, वो बोलेंगे हाँ कभी कभी तो आई जस्ट वॉच टीवी फॉर 8 hours and at times I don't watch TV for at all for consistently for many days, you know, that is about the person being staged and squeezed both at the same time. ये होता है, ये normal है, हमारे भी में वो इस तरह के व्यवहार होते हैं, वो दिख भी जाता है आपको। एक क्वेश्चन और पूछ सकता हूँ इसी के साथ? Yes, please go there. कुछ letters especially at the end of the word, they take a different kind of shape as otherwise, not otherwise within the word, not in this handwriting, but I am talking in general. The last letter of the word is usually written with some hurry kind of thing. Last letter in the word. Just like this fear, fourth line, industry fear. इसमें देखिए, ये fear, fourth okay. line. हाँ, R उन्होंने. हाँ, every letter. This is for, yeah, for. That. More. Yeah, for. Okay. Okay, more. हाँ, see now when somebody does that, you know, if अभी ये क्या consistency ऐसे नहीं कर रहे, लेकिन अगर कोई अपना last letter ऐसे खा जाता है, जी, पूरा नहीं करता, it means that person doesn't complete his work. वो अपनी चीजों को खत्म नहीं करता. अब वो जो काम चालू करता है उसको 95% खत्म करके छोड़ देता है. तो it's like they don't end the things properly. तो इनका कम है, लेकिन कई बार ऐसा आपने देखोगे तो कई लोगों का ज्यादा होता है, तो ये थ्रेडिंग में चला जाता है. यहाँ पे पेशेंस की कमी है, यहाँ पे इंसान जो है खत्म नहीं कर रहा है चीजों को, यहाँ पे वो इंसान उतना पेशेंटली उस चीज को नहीं हैंडल कर रहा है. जो लास्ट लेटर है, we should not consider it as a normal in such handwriting. No, not at all. जब लास्ट लेटर अच्छे से नहीं लिखेगा कोई भी, तो उनको बोलो कि they don't end things well. इसका मतलब क्या होता है, कई बार मैं आपको एग्जांपल देता हूँ. एक इंसान का ऐसे हैंडराइटिंग था जहाँ पे उसका लास्ट लेटर अच्छे से नहीं लिखता था. यू विल नॉट बिलीव, उसने अपना इंजीनियरिंग खत्म नहीं किया. ही वाज डूइंग द जॉब विदाउट कंप्लीटिंग द इंजीनियरिंग. तो कई बार उन्होंने अपने काम खत्म, क्योंकि उनका उसका कंसिस्टेंसी था, उसी तरह से लिखता था कि लास्ट लेटर नहीं है, तो कई सारे काम जो है उसके वो आधे में रह जाते थे. लास्ट ईयर का पेपर रह गया, एक पेपर बाकी रह गया, लास्ट यू नो लास्ट चीजें करने की रह गई, तो वो काम उनके खत्म अच्छे से नहीं होते. ब्रश कर दिया, इसका ढक्कन नहीं लगाया टूथपेस्ट का, तो इट्स लाइक यू नो वो लास्ट काम खत्म नहीं किया. तो उनके काम खत्म नहीं होते हैं, वो काम खत्म करने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड है उनके पास नहीं होती. सो दे डोंट एंड द थिंग्स. सो वन क्वेश्चन, देखो आप मुझको क्वेश्चन पूछेंगे, मैं भी आपको क्वेश्चन पूछूंगा, बिकॉज दैट इज हाउ इट शुड बी. यू कम विद द स्टडी, आई विल आस्क यू क्वेश्चन बैक. सो वन थिंग, एक क्वेश्चन था सर. पूछिए ना.
कौन मैं सुशांत या सुशांत जी पूछो डी इज लाइक गोइंग टुवर्ड्स द राइट साइड इन दैट इन द वर्ड डिसाइडेड आई डिसाइडेड एंड ऑल्सो इन स्टडीज सो इज इट लाइक अ मेनियक डी और समथिंग इट्स नॉट अ मेनियक डी काइंड ऑफ बट द डी विच इज द हमने ये सीखा था ना मेनियक नहीं सीखा था हमने क्या सीखा था जिसका अचानक से सी स्लैंड हो जाएगा डी का आप कहाँ की बात कर रहे हो कौन सा लेटर बात कर रहे हो नीचे लाइक लास्ट सेकंड लास्ट फोर फाइव लाइंस व्हिच आर देयर हाँ हाँ वहाँ पे आई डिसाइडेड टू गो फॉर देन वो डिसाइडेड में जो डी है और कई जगह पे डी काफी जैसे राइट में गिर रहा है मैं बात नहीं करना चाहता इवन इन कुड इवन इन कुड वेट अ मिनट ये जो बात मैं नहीं करना चाहता था इसकी यहाँ पे बट जब ये आईडी ऐसा होता है अचानक से जब ये सीरीज स्लांट में चला जाता है ना अचानक से इसका स्लांट इंक्रीज होता है देखो जैसे आयन में उसका स्लांट बढ़ गया जहां जहां पे डी एंड में आ रहा है उसका स्लांट हमेशा बढ़ रहा है इसका मतलब होता है कि दिस पर्सन कैन इम्पल्सिवली हिट समबडी अगर डी अचानक से सी स्लांट में चला जाए एट द एंड ऑफ द लेटर जैसे देखो यहाँ पे वापस डिसाइडेड में हो गया यहाँ पे कंप्लीटेड में हो गया तो इनका कंसिस्टेंटली जब डी एंड में आ रहा है तो इट इज चेंजिंग द स्लांट तो इट मीन्स दैट दिस पर्सन कैन गो फिजिकल ऑन इम्पल्स इम्पल्स हिट की बात भी होती है इम्पल्स हगिंग की भी बात होती है इम्पल्सली एक्शन जो है फिजिकल एक्शन इम्पल्सिव होगा फिजिकल एक्शन इम्पल्सिव होगा ऐसा जाता है ठीक है सो लेट्स गो टू द नेक्स्ट हैंडराइटिंग सैंपल टू स्टडी मोर एक मिनट ये हैंडराइटिंग सैंपल खत्म हो गया आज के ओके कविता जी का हैंडराइटिंग सैंपल है हु इज द पर्सन पास वन ओके अगर इनका हैंडराइटिंग देखते हैं तो आपको ए किस तरह का दिखता है आप सभी को व्हाट इज द टाइप ऑफ ए स्क्वीज्ड स्क्वीज के पहले क्या दिखेगा स्क्वीज है कि नहीं पता नहीं मुझको पर स्क्वीज के पहले क्या दिखेगा आपको डिसीट डिसीट सेल्फ डिसीट ओके हाई लेवल ऑफ सेल्फ डिसीट तो इनको क्या बोल पाएंगे इन इंसान को अगर आपको कुछ बोलना है तो व्हाट विल यू से सर आई हैव अ डाउट हियर या सेल्फ डिसीट चनमाया हेलो या चनमा गो अहेड सर वन थिंग इज self I mean a with the self deceit ha ha so while writing in the running handwriting if you see the garland stroke it goes from below and you make a formation of a so how do you analyze that is that also self deceit ha yeah the moment you form a loop the name mein to wahi hua na the name has the similar kind of formation it is going from the down it is coming like this and this is forming a so now this a is a self-deceit and what it means that this person is not putting the efforts and wants to gain something okay and in the arcade again if you are going on the top and coming back and sometimes you trace back on the same curve and sometimes there is a small angle formed at the corner of A so does it mean self-deceit is bit on lower as long Yeah, as long as you form a loop, the moment you form a loop, it means self-deceit. Loop. Okay. Loop, jo hai, left mein loop banega, to it will be self-deceit. Right mein loop banega, to it will be secret. So okay. we will go for the better sample. Isme kya hai na? Consistency bahut kam hai. Bahut moody hai. Yahan pe E bhi dekho, closed hai. Kahi pe open, matlab selective, matlab bad listener hi hai, mostly to. This person is bad listener only. And it's not, there's no, not much of things to say basically very very moody kind of handwriting we will go sir, to a better handwriting sample to discuss better things sir I have one more doubt here yeah so if there is a if e is closed that is if it is a bad listener does it mean to say that the person will not do well in the studies if he or she is a student no not at all it doesn't mean like in fact there is a chance that he might do better studies because he is not interested in listening to what you want to say so he will more focus maybe I don't know So it does. Listening mean to what kind of talks or what kind of things? Yeah, listening means the talks which, you know, generally see now you meet some people, right? And then those people want to share some things to you.
These people want to share their feelings, at times the advice, at times, you know. So listen to all those things, basically. Advices or suggestions. Yeah, yeah. These people are not at all open for those things. Advices, suggestions, criticism. No means no. Okay. Sir, there is a D in fifth line also, jo niche se pura band ho raha hai. Niche se open jaisa hai. Aap dekhiye na ek baar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. उसका क्या वो क्या है मतलब आप देखिए ना एंड डोंट फॉरगेट तो डोंट में वन या डोंट में क्या व्हाट आर यू सेइंग डी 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 नीचे से पूरा ओपन है ओके तो आप बोलिए आपने स्टडी किया है कौन बात कर रही है कविता कविता जी बोलिए अभी अगर डी नीचे से पूरा ओपन है तो उसका क्या मीनिंग होगा कहाँ पे वैसे 1, 2, 3 कहाँ पे वेर इज द लेटर 1, 2, 3, 4 फिफ्थ लाइन में 1, 2, 3, 4 फिफ्थ ये लाइन में हाँ वेर इज द लाइन व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट विच लेटर डी डी फिफ्थ लाइन में ऊपर से फिफ्थ लाइन ऊपर से फिफ्थ ओके 1, 2, 3, 4, 5 इसमें क्या है प्लीज डोंट अच्छा डोंट ओके ओके अच्छा बोलिए कविता जी इफ समथिंग इज नॉट टचिंग अगर ऐसा टच नहीं होता है डी में गुड ऑब्जर्वेशन बट यहाँ पे पहली बात तो देखो ये चीज रिपीट होती है क्या बार बार अगर रिपीट नहीं होती तो उसका एनालिसिस नहीं करना है ओके ऑलवेज रिमेम्बर दिस अगर रिपीट नहीं हो रहा है तो डोंट एनालाइज दैट बिकॉज इट्स वन ऑफ थॉट यू कभी किसी का धक्का लग गया लिखने के लिए ना तो इट मे गो लाइक दिस बट ये छोड़ दो ये सैंपल में बट ओवरऑल इफ डी इज नॉट टचिंग टू द स्टेम अगर डी इस तरह का बनता है कविता जी क्या इसका मीनिंग होगा मैं बना के दिखाता हूँ आप सभी लोगों को इफ डी यू हैव दिस काइंड ऑफ थिंग यू नो आप डी बना रहे हो और डी अगर अगर डी आपका कनेक्ट नहीं हो रहा है तो इसका क्या मीनिंग होगा यस कविता प्लीज एनालाइज सर आई एम नॉट गेटिंग एनी क्लू What Sorry. About other who have studied? Deepika, what about you? Do you know what is the meaning of this D? Agar D is tarah se bane, jahan pe ye connect na ho stem ke saath, to iska kya meaning hoga? No. Aur koi try karna chahega ya Sharmila, go ahead. What is the meaning of this D? Yeah, Sharmila, please unmute and speak. Accident prone? No, what is the logic? Accident prone ka logic kya hai? It's... Yeah, Sharmila, what is the logic of accident prone? She's a tricky. Yeah? The person is tricky person or dishonest person? No. Ye jo hai... This person is not able to coordinate his physical body. ये physical है ना तो देखो ये touch नहीं हो रहा है. So this person is not able to coordinate his physical self. वो खुद की body को coordinate नहीं कर पाता है. उसके जो विचार उसकी जो actions है उसको वो coordinate नहीं कर पाता है. ठीक है? Always remember whenever you have this issue, this is a coordination issue. This person is not able to coordinate his body. Understood? Everyone? सबको समझा? इनका फिजिकल कोऑर्डिनेशन अच्छा होता है मतलब इनकी तरफ बॉल फेंकोगे ना तो कैच नहीं कर पाएंगे या फंबल कर देंगे यू नो दिस पीपल विल नॉट बी एबल टू कोऑर्डिनेट दैट थिंग जो करना है अब कई बार आप ऐसा एनालिसिस करोगे वो बोलेगा नहीं मैं कर लेता हूँ तो उसको बोला कि तुम जिस लेवल पे करना चाहते हो उस लेवल पे नहीं कर पाते हो है ना जिस लेवल पे वो करना चाहिए उसने उस लेवल पे ये नहीं कर पाते तो लैक ऑफ फिजिकल कोऑर्डिनेशन उसमें चला जाता है ठीक है नाउ लेट्स गो टू अनदर दिनेश बोल रहा हूं बोलिए ना ये जैसे डी कैन वी से दिस इज ओपन फ्रॉम बॉटम डी जस्ट लाइक ए में हम बोल रहे थे कि बॉटम से ओपन है ए तो ये डी वो नहीं होगा ये डी में कोऑर्डिनेशन का इशू होगा वो डी कौन सा रहेगा ओपन फ्रॉम बॉटम वो बताता हूं मैं ओपन फ्रॉम बॉटम वाला डी किस तरह से दिखेगा अगर देखना है तो लुक लाइक दिस ओपन फ्रॉम बॉटम का जो डी है ना
दिस डी विल गो लाइक दिस. ये डी अगर कोई इस तरह का डी बनाए तो ये ओपन फ्रॉम बॉटम वाला डी हो गया. देखो यहाँ पे ओपन हो गया है ना, या फिर है ना जहाँ पे भी बॉटम पे ओपन होगा तो यहाँ पे तो वो टच ही नहीं हो रहा. देर इज नो ओपन का तो सवाल ही नहीं होता. ये कोऑर्डिनेट नहीं हो रहा है, ये स्टेम है, ये रियलिटी है, वर्टिकल लाइन है, स्टेम है, रियलिटी है, उससे ये टच होना चाहिए. तो उसका टचिंग नहीं हो रहा है. इट मीन्स वॉट? इट मीन्स दैट दिस पर्सन इज नॉट एबल टू कोऑर्डिनेट बिटवीन द रियलिटी रियलिटी एंड हिज बॉडी. या दिस इज द क्लॉक. बट अगर ऐसा होगा, ऐसा होगा तो ये कोऑर्डिनेट नहीं कर पा रहा है अपने थॉट्स को और अपने एक्शंस को, फिजिकल बॉडी बेसिकली, फिजिकल सेल्फ. ठीक है, बट अगर ओपन डी है नीचे से तो उसका एनालिसिस ए ओपन फ्रॉम बॉटम इज द सेम. या इसका टेंडेंसी ऑफ लाइंग. या यहां से एनर्जी ड्रेन हो जाएगा. सो टेंडेंसी ऑफ लाइंग, चीटिंग, वो सब चीजें इसमें आ जाएंगी. वो तो ये तो डी क्लॉ में चला जाता है ना. वैसे भी डी क्लॉ का तो टेंडेंसी वही होता है ना. ठीक है, ग्रेट. नाउ लेट्स गो एंड सी अदर सैंपल्स. जरा दूसरे सैंपल्स पर भी देखते हैं. अच्छा है आप लोगों को थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है, आई एम हैप्पी. और कुछ लोग पढ़ के आ रहे हैं वो भी और अच्छा है. एटलीस्ट 5-6 लोग तो पढ़ के आ रहे हैं मेरे हिसाब से. एवरीबडी शुड कम विद द, देखो आप ना सब लोग पढ़ के आएंगे ना तो बहुत अलग लेवल का आपको नॉलेज मिलेगा. बिलीव मी, मेरे पास देने के लिए बहुत कुछ है. आपके क्वेश्चन सही नहीं रहेंगे ना तो मेरा भी इंतू चला जाएगा, मेरे को भी नहीं समझेगा आपको बताना क्या है ना. तो आप अगर मेरे बाकी वीडियोस देखोगे, मेरे बाकी क्लास देखोगे ना, तो पीपल आर गोइंग क्रेजी विद द नॉलेज, विद अंडरस्टैंडिंग. मैं आपको ये शेयर करता हूँ मेरे जो फीडबैक्स है, मेरे टेस्टिमोनियल्स है. तो देर इज लॉट टू ऑफर, बट वो बाहर तब निकलेगा जब आपके क्वेश्चन सही रहेंगे. वो तब होगा जब आप पढ़ाई करके आओ. ठीक है, सो नाउ इन दिस वॉट अबाउट डी. अब डी के बारे में आपको क्या दिख रहा है? वट विल यू गाइज टॉक अबाउट डी? डी के बारे में क्या बात करेंगे इसमें? Anyone? Hello sir. हाँ बोलिए. क्या सर इसका कपिंग डी है? मैनिपुलेटिव ऊपर से 7th. He loved us all. Okay, anyone else? अगर ऐसा डी आप देखते हो तो सिर्फ ये डी के बारे में बात करके, बाकी कोई और डी के बारे में सर इनको टच करके बात करना अच्छा लगता है. दे आर टच. लिसन गाइस, लिसन केयरफुली. आई वांट यू ऑल टू एनालाइज ओनली दिस डी. जहां पे मेरा कर्सर है सिर्फ वो डी के बारे में बात करेंगे हम लोग. तो ये डी क्या है? इट्स अ लूप डी. और क्या दिखता है लूप के अलावा? और क्या दिख रहा है? इंजर. और क्या दिख रहा है? स्क्वीज डी. स्क्वीज डी. और क्या दिख रहा है? There is a tent formation. और क्या दिख रहा है? Stabbing. और क्या दिख रहा है? कुछ भी मत बोलो, stabbing अभी नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं मुझको जो चाहिए वो तो आपको दिख रहा है क्या? सर हल्का सा दिख रहा है. और क्या दिख रहा है? और क्या दिख रहा है आपको? जल्दी बोलो. It looks like A. It looks like A. Very good. Who is that? मुझको यही चाहिए था. बाकी सब भूल जाओ. बाकी सब इसमें नहीं दिख रहा है. पहला ये बात करेंगे. It looks like A. कौन बोला it? Who observed that? प्रदीप सर. प्रदीप. Good. Very nice. अब ये A की तरह दिख रहा है. इसका मीनिंग क्या होता है? इसका स्टेम का हाइट कैसे हो गया है? कम हो गया है. The height of stem is less in this D. इसका मीनिंग क्या होगा? चलो ये बताओ मेरे को. अगर D के स्टेम का हाइट कम हो रहा है, इसका मीनिंग क्या? मेंटल एंड फिजिकल. सोच के बोलो. मैं आपको क्वेश्चन पूछूंगा, सबको म्यूट करूंगा, आपको अकेले को पूछूंगा. सोच के बोलो क्या मीनिंग होगा इसका. फिजिकल स्ट्रेंथ इज लेस. क्या लॉजिक? सर ही वोंट शी वोंट बी एबल टू गेन लॉट्स ऑफ नॉलेज अबाउट मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ. अभी इसको आप अगर बोलोगे, मैं आपके सामने बैठा हूं, मेरा डी ऐसा है.
She's comfortable about her physical self. Correct. वो अपने मेंटल इमेज के बारे में लेके ज्यादा सोचती नहीं है. अगर इस तरह का डी कोई बनाएगा तो पहला क्या बोलेंगे हम उसको, ये इंसान अपने फिजिकल अपीयरेंस को लेके ज्यादा सोचते नहीं है. समझ रहे बात लोग, सभी लोग? आर यू गेटिंग एवरीबॉडी? की फिजिकल सेल्फ को ऊपर नहीं लेके जा रहे, कहां पे अपना लेके जा रहे. सर हाइट कम है, हाइट कम है. वो तो पहले बोला ना हमने, जिसका जब बात करना चालू किया तभी बोला हमने हाइट कम है. काफी मेरा नेट चला जाता है. अच्छा अच्छा, सो सॉरी. तो ये जो है ना, देखो यहाँ पे ना हाइट कम है. किसका? स्टेम का हाइट कम है. तो जैसे स्टेम का हाइट कम हो जाता है, इसका ऊपर जाने की इच्छा नहीं है. मतलब अगर इस तरह का डी कोई बार बार बनाएगा, इसका मतलब होता है ये इंसान अपने फिजिकल सेल्फ को लेकर ज्यादा परेशान नहीं होता है, ज्यादा सोचता नहीं है. इट्स कंफर्टेबल, इट डजंट वांट टू गो अप इन द अपर जोन टू थिंक अबाउट कि मैंने कैसा दिखना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या पीना चाहिए, क्या. तो ही विल नॉट, ही इज नॉट बॉदर्ड अबाउट इट व्हेन दिस काइंड ऑफ. अंडरस्टूड एवरीवन? दिख रहा है क्या? तो ये जो मानसी जी है, कभी कभी बहुत सोचती है, कभी कभी वो बोलती है छोड़ना, इतना परेशान क्यों होने का. एम आई राइट मानसी जी? बराबर बात कर रहा हूँ मैं? यस सर. तो कभी कभी बहुत परेशान होती, कभी कभी बिल्कुल भी नहीं होती, बिकॉज इनका दो तरह का डी आता है. कभी कभी डी आता है अपर, ऊपर जाता है, और कभी कभी जो देखो डी जो है उनका छोटा हो जाता है. तो कभी कभी बहुत पढ़ती है, बहुत सोचती है, बहुत क्या खाना चाहिए यार, कभी बोलती छोड़ यार, क्या फर्क पड़ता है, लाइफ एक बार ही है, जो खाना खाओ. सो आपको समझा सभी लोगों को? सर आई हैव अ डाउट हियर. चनम्मा हियर? या चनम्मा. इन द पैराग्राफ दैट आई लॉस्ट माय फादर ऑन द थर्ड लाइन हैपेंड. So the D, that line has come to the lower zone. What does it mean? Okay, so we discussed this last time as well. This was there. Sabhi Mansi ki handwriting mein ye rehta hai shayad. Okay, so last time also we discussed this. Ki jabhi bhi koi letter jo low ko lower zone mein nahi jana chahiye. Understand this very with this thumb rule. Jab kabhi koi bhi letter jo lower zone mein nahi jana chahiye, agar wo letter lower zone mein jata hai, इसका मतलब होता है कि ये इंसान को थोड़ा सा फिजिकल टच का इच्छा है, थोड़ा सा लालची हो जाता है. स्पेशली इन केस ऑफ डी, द टच इज मोर, फिजिकली टच करने की इच्छा ज्यादा रहती है. ठीक है, दे लाइक टच बेसिकली. तो ये लास्ट टाइम लिख के रखो ये चीज हमेशा के लिए, कि कोई भी लेटर जो लोअर जोन में नहीं जाना चाहिए, अगर वो लोअर जोन में जाता है तो इंसान थोड़ा सा ग्रीडी है, थोड़ा सा लालची है, और उसको वो सब चीजें अच्छी लगेगी. ठीक है, इसके बाद इसको वापस से हम लोग रिपीट नहीं करेंगे, बिकॉज एवरी टाइम इफ वी डिस्कस इन दिस वे देयर इज नो नीड. तो लिख लो ये सभी एक बार के लिए, कोई भी लेटर है, के रहे, ए रहे, बी रहे, अगर वो अननेसेसरी लोअर जोन में जाएगा, इसका मतलब है उसको टच करना अच्छा लगेगा, उनको लोअर जोन वाली चीज अच्छी लगेगी, उनको थोड़ा सा उनका नेचर भी थोड़ा सा लालची हो जाएगा. अभी इसके इनका ए किस तरह का है, नहीं इनके ओ किस तरह के, चलो व्हाट काइंड ऑफ ओ दे हैव, इनके ओ किस तरह के हैं? ओ किस तरह के है? राइट स्टॉप. कम ऑन गाइस, गिव मी फास्ट आंसर. व्हाट काइंड ऑफ ए शी हैज, ओ हैज, व्हाट काइंड ऑफ ओ, जल्दी जल्दी बोलो. एग्जिट लूप है लो. राइट सर, सीक्रेटिव. अरे किधर लूप दिख रहा है आपको ओ में बार बार? सर लॉट में है ना, एक जगह पे है ना, जगह है सर, और हॉलो में है. अच्छा ठीक है, उसके अलावा बोलो. चलो पूरा सर्कल, उसके अलावा बोलो, उतना नहीं है कुछ. फुल सर्कल, पूरा सर्कल है. उसके अलावा बोलो, राइट साइड लूप को छोड़ दो, उसके अलावा क्या दिख रहा है आपको? आई वांट टू टीच यू समथिंग एल्स, या उसके अलावा क्या दिख रहा है? क्लीन विद सबकॉन्शियस माइंड, क्लियर क्लैरिटी है माइंड में. उसके अलावा क्या दिख रहा है आपको? चलो उसके अलावा क्या दिख रहा है वो मैं आपको, उसके अलावा क्या दिख रहा है, किस तरह का ओ है वो, किस तरह का ए है वो, किस तरह का ओ एंड ए बना रहे हैं बार बार, क्या दिख रहा है आपको? कोई दिख पा रहा है जो मैं देख रहा हूँ? ऐसे देखो, थोड़े लंबे लंबे हैं. देखो अभी ये ओ, ये ए किस तरह का है, जहाँ पे मेरा कर्सर है ये ए किस तरह का है? ये रेगुलर परफेक्ट वाला है. करेक्ट, राउंडी शे. द राइट लैंग्वेज इज राउंडी शे. तो ये वर्षा जी आप म्यूट करो ना प्लीज, आपका बहुत नॉइज आता है. तो ये राउंडिश ए है,
तो ये राउंडिश ए क्या दर्शाता है? एक राउंडिश है, वर्षा जी अभी ये राउंडिश है, ये स्ट्रेच्ड ए नहीं है, ये स्ट्रेच्ड वाला ए नहीं है, ये परफेक्शनिस्ट वाला है। और क्या, और क्या, और क्या परफेक्शनिस्ट है? तो इनको क्या बोलेंगे, मानसी जी को क्या बोलेंगे आप लोगों? अगर मानसी जी का एनालिसिस करना चाहते हो तो मानसी को क्या बोलोगे आप? क्लियर सबकॉन्शियस। अरे राउंडिश के बात करो ना, क्यों ऐसे कर रहे हो? राउंडिश वेट बढ़ने के चांसेस रहते हैं थोड़े से। क्या क्या? वेट बढ़ने के थोड़े से चांसेस रहते हैं। अरे अभी देखो पर्टिकुलर मैनर में काम करना अच्छा लगेगा, परफेक्शनिस्ट अच्छा लगेगा। तो इनका जब मानसी जी आप क्या करते हो वैसे? व्हाट डू यू डू? क्या करते हो? आर्किटेक्चर। वर्षा जी मैं आपको म्यूट कर रहा हूँ, थोड़ा सा नॉइज आ रहा है आपका। तो जब भी अब ये आर्किटेक्ट अगर कर रहे हैं और ये अगर डिजाइन बनाते हैं, ठीक है, तो डिजाइन किस तरह का बनाएंगे? हाउ विल शी डिजाइन थिंग्स? पैशन फॉर एक्सीलेंस। शी विल मेक a design which is proven perfection, perfect, like irregular dimension kind of thing. She will not risk anything new kind of thing, means totally geometrical. ये perfection के ऊपर जाएंगे। तो इनका जो drawing का sheet रहता है वो कैसे रहेगा? Clean, so very neat and clean, neat and clean. Neat and clean. मानसी जी बराबर बात कर रहे हैं हम लोग? Yes sir. Very neat and clean. लोग बोलेंगे यार कैसे manage करते हो ये? लेकिन इनको ये अचीव करने के लिए क्या होगा, बहुत ज्यादा स्ट्रेस हो जाएगा, बहुत ज्यादा एफर्ट डालने पड़ेंगे और थोड़ा सा इनका इरिटेशन लेवल हमेशा ज्यादा हो जाएगा उसको लेके। अरे करेक्ट मानसी जी? यस सर, आई कांट, मतलब मेरे को बियर नहीं होता है अगर कुछ उसमें मेसी है तो। करेक्ट करेक्ट, थोड़ा सा भी डॉट लग गया। आप खाना कुक करते हो मानसी जी घर पे? यस सर। तो ये अगर खाना कुक करेंगे तो ये सब्जी में जो इंग्रेडिएंट्स है वो कैसे डालेंगे? मेजरमेंट के हिसाब से, नाप तोल के, मेजरमेंट के हिसाब से। मानसी जी बराबर बात कर रहे हैं हम लोग? यस सर। तो ये जब कुकिंग करते हैं ना, जब अगर ये मैगी बना रहे हैं ना, तो आप वहाँ पे इंस्ट्रक्शन लिखा होता है 5 मिनट, ये घड़ी की तरफ देखते 10:05 और 10:10 पे ये उठाएंगे, राइट मानसी जी? करेक्ट, यस सर। सो दिस इज हाउ दे विल बिहेव। और कोई ऐड करना चाहे तो प्लीज ऐड, यू नो देयर आर बहुत है एनालिसिस करने के लिए एक राउंडिश ए का। यस यस दिनेश जी बोलिए। ये पर जैसे अपना ड्राइंग शीट आपने बात किया था, परफेक्ट एसओपी फॉलो करेंगे, व्हाटएवर शेप शी हैज टू डिजाइन शी विल फॉलो एग्जैक्टली। अगर वो सेट स्क्वायर से करना है तो बिल्कुल विद द सेम इंस्ट्रूमेंट शी विल बी यूजिंग इट फॉर रिपीटेटिव थिंग। वेरी नाइस। ये मानसी जी देखा होगा करा होगा? नहीं, वो अलग बात, वो अलग बात हो गया, वो अलग चीज से आएगा। यहाँ पे हम लोग परफेक्शनिस्ट की बात कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड चीजें बोलनी पड़ेंगी। और एक चीज मैं बताता हूँ, इनका जो प्रोजेक्ट है ना, जब भी इनके हाथ में प्रोजेक्ट मिलता है ना, वो एक दो दिन पहले कम्प्लीट होता है। कम्प्लीट करेंगे बिकॉज ऑफ वो, या मानसी जी करेक्ट है? यस सर, मोस्टली कोशिश यही होती है। हाँ, ये एक दो दिन पहले उनका सब जो डिजाइन करना है, ये जो भी डिलीवर करना है, डिलीवर इनके हाथ से जो इनके हाथ में जो है और जो इनको हाथ से देना है, वो चीजें एक दिन पहले या दो दिन पहले या ऑलमोस्ट ऑन द टाइम शी विल डिलीवर, राइट? यस सर। जो इनके हाथ में नहीं वो तो छोड़ दो, वो तो क्या, वी कैन नॉट टॉक अबाउट दैट। सर चन्नम्मा हियर। या चन्नम्मा, आई हैव अ डाउट। यू सेड दैट व्हाटएवर वर्क शी हैज टू कंप्लीट, शी विल कंप्लीट इट विद इन 1 or 2 days, दैट इज बिफोर द डेडलाइन। बट इफ यू सी द बेसलाइन, नो, अंडरस्टैंड दिस, नो, व्हाट इज द मीनिंग, दिस इज द माइंडसेट ऑफ परफेक्शनिस्ट। दे ट्राई टू मैच द टाइमिंग, they are crazy about the time, they don't care about how much time they have got, they take pride in becoming perfectionist. Understand this, what is a perfectionist? If you match the timing, you are perfectionist. If you match goal, you are perfectionist, right? And how do you match, I mean, how do you analyze that with the baseline, sir? What is the problem with baseline? Baseline to achhe hai, kya problem hai? Nahi, yeah.
going bit up in the last. Up hai to enthusiastic good aspirations. Good aspirations. Up hai to enthusiastic hai. Up hai to you know they are charged up all the time. Aspiration is good. Yeah. नहीं नहीं वो वर्ड यूज नहीं करते हम लोग यहाँ पे व्हाट व्हाट एस्पिरेशन है इट्स अबाउट द एंथुसियाज्म इट्स अबाउट देयर इमोशनल अपलिफ्टमेंट दे आर इमोशनली अप ऑल द टाइम देयर हेल्थ इज गुड दे डू लॉट ऑफ एक्सरसाइज एज वेल क्या मानसी जी बराबर बोल रहा हूँ ना मैं हेल्थ हमेशा आपका अच्छा रहता है Sir won't say that. Actually, I keep suffering from stomach aches or stomach upset. हाँ but overall देखो तो you have enjoyed good health for longer yes. period of time. Yes, yes. तो इनका ये एनालिसिस होता है जो भी लाइन आपके अपसाइड जाएंगे ना उसका एनालिसिस उस तरह का होता है दे एंजॉय गुड हेल्थ बट हियर वी आर टॉकिंग अबाउट द परफेक्शनिस्ट ए व्हेनेवर यू टॉक अबाउट द राउंडिश ए द पीपल आर गोइंग टू बी वेरी वेरी पर्टिकुलर अबाउट थिंग्स टाइमिंग क्लीनिंग यू नो व्हाटएवर दे डू दे वांट टू मैच इट टू द पॉइंट ओके अंडरस्टूड एवरीवन ये देखो हमने यहां पर राउंडिश ए भी देख लिया देखो हर ए नहीं है उनका ये ए राउंडिश है काफी सारे ओ उनके राउंडिश है yeah. ना हर नहीं है लेकिन काफी सारे हैं तो वो हिसाब से हम लोगों ने एनालिसिस किया और मैं चाहता था कि आपको ये पता चले इसके लिए मैंने उसको टच किया ये पॉइंट को ठीक है अब इनमें और क्या देखना था अपने को ए हो गया डी हो गया सी अगर सी की बात करें तो व्हाट काइंड ऑफ शी सी हैज शी हैज सी किस तरह का है उनका सी किस तरह का है सी में बहुत डेप्थ है डेप्थ एक्चुअली कम है आर्किड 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 सी इनके टी में जो है सी में सॉरी इनके सी में डेप्थ जो है वो थोड़ा कम है ठीक है सो द सेकंड लाइन क्रॉनिक कंडीशन सॉरी इनका डी पता है किस तरह का है मैं आपको इनका सी देखो इनका सी बड़ा यूनिक है आप लोगों को मजा आएगा सीख के समझ के इनका सी है ना थोड़ा सा इस तरह का है देखो आप सब लोग इनका सी ना ऐसा नहीं है इनका सी जो ना इस तरह का नहीं है इनका सी ना थोड़ा सा हल्का सा इस तरह से दिख रहा है आपको हल्का सा अपवर्ड है हाँ हल्का सा अपवर्ड है तो ये हमेशा ऐसे लोगों की फिराक में रहते हैं जो इनसे थोड़ा से बेहतर है एजुकेशन में या अंडरस्टैंडिंग में या नॉलेज में शी विल ऑलवेज बी ओपन फॉर लर्निंग फ्रॉम द अदर पीपल एंड शी वांट पीपल हु आर बेटर देन हर इन टर्म्स ऑफ नॉलेज टू बी इन हर कॉन्टेक्ट एम आई राइट और रॉन्ग मानसी जी यस सर आप सब लोगों को समझा कि नहीं समझा बाउंसर गया कि समझ गया सर आई वाज नॉट अंडरस्टैंड मेरे को भी नहीं समझ आया ये चीज अच्छा ये देखो मैंने कहा जहाँ पे कर्सर रखा है ना वहाँ पे सी देखो आपका किस तरह का जाता है हाँ जी जी तो वो सी ना थोड़ा सा ना कि सीधा नहीं है अगर वो सी सीधा रहेगा तो वो सोशल हो जाएगा और जैसे वो थोड़ा सी इस तरह से टेढ़ा हो जाएगा यहाँ पे ये सी विल टॉक अबाउट द पीपल हु आर इन द अपर जोन स्पिरिचुअल ज्ञानी लोग स्पिरिचुअल लोग थोड़े से यू नो माइंड को रिलेटेड करने वाले लोग उनके बारे में ओपननेस वो दर्शाता है ये सी है ये सी है तो इनका सी जो थोड़ा सा ना ऐसा खुल जाता है ऊपर की तरफ Okay. Understood everyone? Okay. सर इसको स्पिरिचुअलिटी से भी कनेक्ट करते हैं यस ये ऊपर की बात है ना ये ऊपर मतलब अपर जोन मतलब स्पिरिचुअलिटी भी होता है लुकिंग अपवर्ड एक्चुअली या फिर स्पिरिचुअलिटी भी होता है ठीक है तो इनका डी कैसा है फिर वापस डी का हाइट कैसा है ऊपर डी का हाइट तो बात कर लिया हम लोगों ने ठीक है डी का हाइट हो गया सी हो गया ए हो गया ई इनका ई किस तरह का है लेकिन क्या है वो ओपन है हमेशा एक बात चलती कहीं भी क्लोज नहीं होता तो शी विल ऑलवेज बी ओपन टू लिसन टू व्हाट शी लाइक्स उनको जो पसंद की चीज है ना उसके बारे में उनको सुनने में बड़ा हमेशा इंटरेस्ट है बराबर है मानसी जी बराबर है सर पर मोस्टली आई फील मे बी आई एम रॉन्ग मोस्टली आई फील दैट आई लिसन गुड आई एम अ गुड लिसनर यू आर अ गुड लिसनर व्हेन यू टॉक टू क्लाइंट्स
Understood. Maybe. Understand. Yeah, yeah, you are very good, Kriyam, because clients are talking what you want to hear. Listen. Right? Yes, yeah. Yes. आपके काम की बातें चल रही ना वहाँ पे तो यू आर एक्चुअली यू आर अ वेरी गुड पर्सन टू गो टू द क्लाइंट्स बिकॉज आपका ना सिलेक्टिव लिसनिंग है आपके काम की बातें आप सभी सुनोगे बराबर से यू नो और कहीं कहीं पे आपका जैसे वी में इसका थोड़ा सा बढ़ भी जाता है वी में थोड़ा सा बढ़ भी जाता है तो एट टाइम्स यू आर गुड लिसनर एज वेल बट मोस्ट ऑफ द टाइम सिलेक्टिव लिसनर हो और ओपन हमेशा कंसिस्टेंसी में होता है आपका क्लोज नहीं होता है देखो जैसे ड्यू में भी आपका साइज बढ़ गया है ना इसका मतलब क्या है यू आर द राइट काइंड ऑफ पर्सन टू लिसन to what you are interested in. आपके सामने कोई इंसान अगर ऐसी बात करे जिसमें आप इंटरेस्टेड नहीं हो तो आप उसमें वहां से भाग जाओगे yes, sir. समझ गए तो देखो ना आप yes, सिलेक्टिव लिसनर हो गए ना आप जी जी ठीक yes, sir. Yes. या, तो अभी आपने जो सी का बात करा है अपवर्ड अगर देखा जाए तो जहां पर भी लास्ट में ई आ रहा है उसमें भी सेम फॉर्मेशन है सी वाला जो थोड़ा अपवर्ड है तो मीनिंग सेम होता है अपवर्ड का फॉर्मेशन का जब भी आएगा मैं देखो ये जहां पे भी कुछ यूनिक चीज आएगा ना तो आई विल ऑलवेज मेक यू मेक श्योर दैट यू गाइस नो इट है ना राइट सर जैसे ऊपर मोर में है तो वही सी वाला ई का फॉर्मेशन है बिल्कुल ठीक ओके लेट्स गो फॉर द अनदर सर सर पूछिए ना वर्षा जी लास्ट सीन में जो कैरी है उसने इसी गॉट अ स्टॉक आल्सो अभी देखो आज जो ई का बात कर रहे हैं ई का बात में क्या होता है व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ई जो ई का ई का जो नहीं नहीं सुनो ना यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं वर्षा जी क्या बात बोल रहे बोलिए वो कैरी कैरी है ना लर्ड फ्रॉम डाउन शी इज गॉट अ स्ट्रोक इन दैट ये स्टार्टिंग स्ट्रोक कैरी हां स्टार्टिंग स्ट्रोक ओके या यस शी हैज अ स्टार्टिंग स्ट्रोक इट ऑलवेज सेज स्टार्टिंग स्ट्रोक इंस्टेड ऑफ कैरी यू शुड से स्टार्टिंग स्ट्रोक स्टार्टिंग स्ट्रोक है यस तो स्टार्टिंग स्ट्रोक है लेकिन आज उसका बात नहीं कर रहे ई का बात हमने यहाँ पे करना भूल गए इनका ई किस तरह का है कौन बताएगा इनका ई किस तरह का है वन पर्सन किस तरह का ये बात को खींचते हैं ये ई किस तरह का नहीं स्ट्रेच स्ट्रेचिंग वाला ई नहीं है इनका किस तरह का ई है बताइए जल्दी बताइए किस तरह का ई है गुड नहीं वो भी नहीं है और किस तरह का ई है इनका ये स्ट्रेचिंग वाला है मान देता हूँ मैं कई बार स्ट्रेचिंग वाला है स्ट्रेचिंग वाले की बात नहीं कर रहा हूँ मैं और क्या है स्ट्रेचिंग के अलावा और क्या दिख रहा है आपको ई में स्ट्रोक है सर स्ट्रेचिंग के अलावा और क्या दिख रहा है आपको ई में जल्दी बोलिए अपवर्ड स्ट्रोक का मीनिंग क्या होता है एक्सटेंडेड स्ट्रोक अरे उसका मीनिंग क्या होता है दे आस्क लॉट ऑफ क्वेश्चन दे आस्क लॉट ऑफ क्वेश्चंस या दीस पीपल आर अटेंशन सीकर्स दे वांट टू आस्क लॉट ऑफ क्वेश्चंस जैसे ये ई इस तरह का जाएगा ना ई तो ये जैसे ही ऊपर की तरफ जाएगा है ना ये एंगल ऐसा बनाएगा तो दिस इंसान ये लोगों का हमेशा हाथ ऊपर रहता है तो मानसी जी शायद बहुत फेमस है अपने क्लासरूम्स में प्रश्न पूछने के लिए आर वी राइट और रॉन्ग मानसी जी यस सर आई आस्क आई एम इनक्विजिटिव यस आई डू आस्क अच्छा वो अटेंशन सीकिंग इज नॉट फीलिंग दैट गुड बट क्वेश्चन आस्किंग इज फीलिंग गुड वो दोनों एक ही जगह पे जाते हैं यस सर यस अटेंशन सीकिंग मतलब सी You like to be present, you know. You like to ask question. The moment you ask question, people know that you are present, right? Yes, yes, sir. Yes. So, वो डरो मत. हम दोनों same boat में हैं. मैं बहुत प्रश्न पूछता हूँ. Okay, sir. मेरा भी E पहले ऐसा था. ठीक है. Okay. Okay. So the E is about the attention seeking. E is about. देख लो सभी लोग समझ लो. ये E में क्या हो रहा है? देखो ये दिख रहा है आपको B, E, R. ये सभी जगहों पे जो ई है वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ जा रहा है दिख रहा है आपको हल्का सा वो मैं बनाऊंगा तो अलग दिखेगा यहाँ पे हैंडराइटिंग में अलग दिखेगा क्योंकि यहाँ पे छोटे पैमाने पे दिखता है देखो ई का ई दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है वर्षा जी म्यूट कीजिए प्लीज हाँ दिख रहा है आपको सभी को ई ये देखिए आपको मैं ई दिखाता हूँ कहाँ पे ये देखो ही में देखो ई ऊपर की तरफ जा रहा है आई में देखो ऊपर की तरफ जा रहा है ही में ऊपर की तरफ जा रहा है आर में ऊपर की तरफ जा रहा है बी में ऊपर की तरफ जा रहा है ई में इसका थोड़ा सा ऊपर की तरफ जा रहा है तो हल्का सा है लेकिन वो ऊपर की तरफ जा रहा है देखो मोर में तो कंसिस्टेंटली दिख रहा है आपको कंसिस्टेंटली तो ये सभी चीजें दर्शाती है कि आपका अटेंशन सीकिंग होना ये देखो दीज में ई आप सब लोगों को दिख गया कि किसी को और कंफ्यूजन है इसमें सर इनके ई कई जगह थोड़े बड़े हो रहे हैं बाकी हैंडराइटिंग से अरे मैं जो क्वेश्चन पूछा उसका आंसर करो आपको सबको दिख गया क्या जो मैं सिखाना चाहता था
समझा ग्रेट. अभी आपका प्रश्न पूछिए, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज. क्या बोले आप, इसका ई बड़ा हो रहा है, क्या बोले आप? बड़ा हो रहा है, इनका ई कई जगह पे बड़ा, ही में बड़ा है, वी में बड़ा है, और हाँ, ऊपर भी एक तो कभी कभी अचानक से अच्छे गुड लिस्टनर भी बन जाते हैं एट टाइम्स, यू नो, बिकॉज इनमें एट टाइम्स देखो ड्यू में बड़ा हो जाता है या फिर व्यू में बड़ा हो जाता है, तो एट टाइम्स शी इज अ गुड लिस्टनर एज वेल. ठीक है, लेकिन देखो वेंट में छोटा हो गया तो यहाँ पे सिलेक्टिव हो गया. मोर में देखो कितना छोटा हो गया, बहुत सिलेक्टिव हो गया. ठीक है, आपको टीचर में, लेवल में, डिजाइनर में, तो एट टाइम्स शी इज अ गुड लिसनर, मोस्ट ऑफ द टाइम शी इज अ सिलेक्टिव लिसनर. ओके, चलो विल गो फॉर द नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट टॉपिक. ये सैंपल बहुत ढंग का दिखेगा नहीं. सर, कैन आई आस्क यू वन क्वेश्चन प्लीज? यस प्लीज गो अहेड. सर, अभी हमने जो ई के लिए बात करा था, जहां पर हमने उसे एसिडिटी से रिलेट करा था, कि कहीं ना कहीं फादर से डिससैटिस्फेक्शन होता है प्रॉमिसेस के लिए चाइल्डहुड का, तो हम किसी गर्ल के केस में ये भी सोच सकते हैं, मतलब क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि अगर उसका फादर इन लॉ से कोई प्रॉब्लम हो और लेटर ऑन आफ्टर 10 और 12 इयर्स वो चीज वहां पर प्रिटेंट होने लग जाए? देखो, फादर इन लॉ से प्रॉब्लम क्यों होगा, पहली बात, व्हाई अ पर्सन विल हैव अ प्रॉब्लम विद फादर इन लॉ और हस्बैंड और पुलिस और गवर्नमेंट? Why a person will have a problem with the father-in-law, police, government, or husband? What is the reason? Sir, false promises. No, because she has a problem with her father. Okay. As simple as that. Okay, ultimately that is related with father. Yeah. कहीं ना कहीं बड़े चाचा, माँ, दादा, और क्या बोलते हैं उसको, मैथ्स टीचर, कहीं ना कहीं, या फिर खुद के पापा, कहीं ना कहीं वो फादर फिगर डिस्टर्ब है. फादर और फादर फिगर, राइट? यस, फादर एंड फादर फिगर. आप जॉइंट फैमिली रह रहे हो तो आपके चाचा आपके साथ रह जाते हैं. राइट, वो डिस्टर्ब है, उसका वो मैनिफेस्टेशन है. राइट, थैंक यू सर. ग्रेट, वेरी नाइस. अब इसका इसका किया क्या हम लोगों ने ऑलरेडी? इट लुक्स लाइक आर वी डन विद दिस और नहीं, इसका नहीं किया था ना. आपने सिग्नेचर वाला नहीं देखा मेरा सेकंड पेज. अच्छा, ये दूसरा पेज था, वही मैं सोचूं. सुनीता मेहता, सो कैन आई सेंड वन सैंपल? भेजो ना प्लीज, मतलब वही सैंपल देखने बोल रहे हैं. बंद किया हुआ था ग्रुप में मैसेज सेंड. सर, आई हैव जस्ट सेंड यू वन टू सैंपल्स. हां, क्या मुझको समझ में, क्या एक कुछ प्रश्न आया था अभी, क्या बोल रहे हैं? वर्षा जी का क्वेश्चन था क्या? Somebody was asking some question. सर, आई वाज सेइंग यू हैव क्लोज्ड द ग्रुप सेंडिंग, सो इट दैट्स व्हाई आई कांट सेंड यू. Oh, so sorry, because... Yeah, and that is why I sent you on your personal, sir. Okay, wait a minute. क्या हो गया? वो काफी ना डिस्कशन अलग जगह पे जा रहा था, लोग पैनिक हो रहे थे, किसी ने कुछ डाल दिया और बाकी सब लोग उसके ऊपर बहुत सारा कमेंट डाल रहे थे, तो आई वॉज सो यू नो स्केर्ड कि अभी क्या होगा, मेरे को सबका आंसर करना पड़ेगा. I just closed it. Sir, Chanama here. Yeah, Chanama. Sir, another doubt related to A. Some people will write you first and then make it as A. Aisa kaun karta hai? They will write you first and then they complete the A. It looks like that. So it's almost like there is spasticity in the A. See, now if somebody does that, let me tell you. The question hai, out of syllabus hai, but still let me tell you. So if somebody does like this, and again retrace the same thing. They do like this and they what? Retrace so it? There is a lower cup formed and at the A. No. Okay, you mean to say this is the way they write? Or what? I have a sample here. Shall I send it to you? Yeah. Send it. Let's discuss that topic next Saturday. Because okay, I want to explain the things, you know. Right now, we just close this discussion with the last sample which we have just opened. ये discussion खत्म करते last sample के साथ. और अगली बार ना open question answer session है. और आपको अगर आपकी questions का answer चाहिए तो आपको questions जो है ना advance में submit करने हैं. ठीक है? Right now, I will open the group and you can ask me any question regarding signature, regarding handwriting, whatever you want to ask. The only condition is those are supposed to be submitted before the Friday. Friday मतलब Friday end, before Saturday. तो फ्राइडे एंड तक जितने क्वेश्चन आ गए उन्हीं सब क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे सैटरडे को. व्हाई आई एम डूइंग दिस, बिकॉज आई डोंट वांट यू टू कम अप विद द क्वेश्चंस ऑन द सैटरडे.
I want you to study. I want you to have genuine questions instead of just inquisitiveness, you know, just random question. आपके जेन्युइन क्वेश्चन है, पढ़ाई करो, पढ़ाई करके वो क्वेश्चन ढूंढ के निकालो और वो पोस्ट करो ग्रुप पे. उसके अलावा कुछ दूसरा पोस्ट मत करो ग्रुप में. आई विल ओपन द ग्रुप एंड लेट्स हैव द ओपन क्वेश्चन एंड आंसर सेशन. आप कुछ भी पूछो, मैं सभी का आंसर दूंगा. ठीक है, आप सिग्नेचर का पूछ सकते हो, हैंडराइटिंग का पूछ सकते हो, लेटरिंग का पूछ सकते हो. तो हर हर आफ्टर टू थ्री सैटरडे, वन सैटरडे लाइक दिस वेयर आई विल having, I will be having only question answer session. आप कुछ भी पूछ सकते हो, only condition is you need to submit the question beforehand. Okay? ठीक है. Now इसमें देखो इनका क्या क्या दिखता है, आप जल्दी जल्दी बोलो एक एक जन. आपको तो सभी को आते ही अभी दिखना आ गया, सभी समझते हैं आपको. प्लीज गो अहेड. क्या क्या दिख रहा है, कुछ भी बोलो ए डी और ई के बारे में. यू ऑल कैन कमेंट. ओपन ए. ओपन ए. ओके, ए ओपन है क्या? लेट मी चेक. आपने बोला है राउंडेड है सर. ए ओपन है क्या? क्वेश्चन नंबर वन. ओपन है आपको सभी को लग रहा है? यस सर. यस सर. मुझको फिर भी डाउट लग रहा है. लेट मी चेक. एक्चुअली राउंडिश भी है एंड ओपन है. इन सम केसेस इट्स ओपन. ए इज ऑलमोस्ट ओपन एवरीवेयर. अभी आप बोल रहे हो लेकिन आई विल हैव टू बी वेरी श्योर. नो, जिनके हैंडराइटिंग में खुद का मतलब ये सैंपल जिनके पास है, ए ओपन है हर जगह पे. आई डाउट कि इसलिए पूछ रहा हूं. सर डी ओपन है गाइस. पैराग्राफ में दो तीन जगह पे ओपन है. ये किसने सैंपल सबमिट किया? वो सैंपल, वो सबमिटेड द सैंपल. सर आई हैव सबमिटेड द सैंपल. मानसी. हां मानसी गुप्ता जी, आपके हैंडराइटिंग सैंपल जो आपके हाथ में है वो उसमें ए हर जगह ओपन लग रहा है क्या आपको? हर जगह ओपन नहीं है. करेक्ट, हर जगह पे ओपन नहीं है, कुछ कुछ जगह पे ओपन है. आई आल्सो एग्री. जैसे हैड में ओपन है, हैड में ओपन नहीं है. जी. वो परसेंटेज वाइज ओपन उतना ज्यादा नहीं है पर ओपन ए है. ओके ओके. व्हाट इज द सेकंड एनालिसिस? सर डी भी ओपन है कई जगह. हाँ डी भी ओपन है, बहुत सारी जगह डी ओपन है. और क्या एनालिसिस बोलो आप, मतलब इंस्टेड ऑफ आइडेंटिफाई करो उसका एनालिसिस बोलो. If you identify, if you are identifying one trait, उसका analysis भी साथ बोलो, है ना? Please go ahead. Sir, I took out the analysis because I felt कि कहाँ कुछ कुछ जगह print handwriting था. नहीं, हर जगह पे print है ना, ये तो maximum print ही लग रहा है मुझको. देख देख. Sir, हाँ जी, मतलब mostly print handwriting. But here we are supposed to analyze A, D and E. क्या दिख रहा है आपको A, D and E में? Sir, the A, E is very different here. The E is almost like a C. अरे ये डिफरेंट नहीं है, ये तो अपना आइडियल है. आपको एनालिसिस इजी हो गया इसमें? यस सर. वेरी सर, बैड लिसनर काइंड ऑफ टेंडेंसी. या बैड लिसनर. तो आपका काम इजी हो गया इसमें एसएससी बनाने के बाद. ये देखो कितनी जगह पे है. ओके वेरी नाइस. व्हाट एल्स? बैड लिसनर है, एसिडिटी आएगा, स्टमक अपसेट आएगा. अथॉरिटीज के साथ संबंध इसके कैसे रहेंगे? व्हेन ही इज क्लोज, हाउ विल बी हिज रिलेशनशिप विद हिज बॉसेस? बॉसेस के साथ रिलेशनशिप कैसे रहेंगे? विल नॉट टेक अथॉरिटी. हां, हाउ विल बी द रिलेशनशिप विद द अथॉरिटीज? कैसे रहेंगे दिनेश जी, कैसे रहेंगे अथॉरिटी के साथ रिलेशनशिप? आर यू देयर? बिकॉज़ इफ एनालिसिस इज नॉट गुड लिसनर अथॉरिटीज के साथ. नो, बोल्ड लेटर्स आर गुड. या वर्षा जी थोड़ा सा म्यूट रही आप, क्योंकि ना थोड़ा. दिनेश जी तो आप क्या एनालिसिस करोगे अगर आपके पास ऐसा ई आता है जहाँ पे ई क्लोज्ड है, ई का कोई लूप ही नहीं है, सी के जैसा ई बनाता है, तो आप इस इंसान को क्या बोलोगे इसके वर्क प्लेस के बारे में? पहले तो ये कुछ वर्क प्लेस जानना पड़ेगा इसका. लेट्स सपोज ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर है. चलो ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर, क्या बोलोगे उसको? सॉफ्टवेयर इंजीनियर है शी और ही. शी इज बिजी इन हर ओन वर्क. She doesn't talk much. इनको बोलेंगे देखो ऐसा एनालिसिस नहीं कर पाएंगे, इनको बोलना पड़ेगा इनके बॉसेस के रिलेशन. ये भी ई की बात करें ना, क्लोज जी, तो इनका रिलेशनशिप विद बॉसेस कैसा रहेगा फिर? बैड. बैड रहेगा. तो उनको बोलेंगे कि आपको आपके सुपीरियर से सपोर्ट नहीं मिलता है. आप कई बार आपके सुपीरियर से चिढ़ जाते हैं. आपके सुपीरियर आपको नजर, मतलब देयर समवेयर और द अदर, दे समझे ना बात को, उनका सुपीरियर का रिलेशनशिप आपको इस पे. जब भी आपको ई क्लोज दिखेगा हैंडराइटिंग में किसी भी, तो यू ऑलवेज हैव टू एक्सप्लोर दिस पॉइंट. उनके बोलेंगे कि आप हमेशा जब जाते हो रास्ते से, तो आप क्या आपको ट्रैफिक हवालदार हमेशा पकड़ता है? आर यू गेटिंग इट? दिस इज इंटरेस्टिंग एनालिसिस.
right or not? Can we connect this to the bad relationship with the father also? 100% अथॉरिटी से तकलीफ, क्योंकि ये अथॉरिटी से चिढ़ता है, अथॉरिटी के ऊपर गुस्सा है, तो अथॉरिटी इसको कहीं ना कहीं तकलीफ देते रहेगा। अगर ये गवर्नमेंट ऑफिस में जाएगा तो क्या इसका काम जल्दी होगा कि लेट से होगा, देर से होगा? देर से होगा। क्या उसको बार बार उधर जाने की जरूरत पड़ेगी? बार बार जाने का? देखो ये इस तरह से आपको ना एनालिसिस को इंटरेस्टिंग बनाना चाहिए, उसको और एक्सप्लोर करना चाहिए। तो आप में से जितने भी लोगों का क्लोज ये है, ये अच्छा नहीं है, आपको सभी को गवर्नमेंट ऑफिस में बहुत तकलीफ होने वाली, इजिली काम आपका नहीं होने वाला है। तो वहां पे आपको काम फास्ट करना है तो उसके लिए अलग तरीका है, ठीक है, उसके लिए शॉर्टकट है। बट दिस काइंड ऑफ ई विल ऑलवेज गिव यू ट्रबल इन टर्म्स ऑफ गवर्नमेंट विद द पुलिस विद योर बॉसेस, यू नो, जो भी अथॉरिटी उसके साथ आपको तकलीफ होने ही वाला है। तो इनको प्रमोशन भी चांसेस है, प्रमोशन भी इनका हक का प्रमोशन नहीं मिलेगा, क्यों? क्योंकि अथॉरिटी इनको सपोर्ट नहीं करेगा। बात को समझ रहे हो सभी लोग कैसे कनेक्ट कर रहे हैं? right. तो इनको बोल सकते हैं क्या आपके कई सारे प्रमोशन मिस हो गए? तो बोलेंगे यस, मेरा हक था, मेरे को मिलना चाहिए था, लास्ट मोमेंट में किसी और को दिया गया, ये भी हो सकता है। इनको तो ये अगर आप इनको जानते हो कि मानसी जी किसका हैंडराइटिंग है ये? सर मेरे कजन की हैंडराइटिंग है ये। हाँ, तो इनको तो बहुत, ये तो वर्दी है इसके प्रमोशन के। प्रमोशन जल्दी मिला कि बिजनेस? हां, ही हैज हिज ओन बिजनेस सर। ही हैज हिज ओन बिजनेस। पापा के साथ कर पाएंगे क्या बिजनेस? नो सर। नो सर। पापा को फादर इज सपोर्टिव इन दैट मैनर, पर पापा को बोलेंगे कि पापा घर, अगर पापा का बिजनेस करेंगे तो पापा को पहले बोलेंगे कि पापा आप घर पे बैठो तो मैं बिजनेस करता हूँ। यस सर। मैं आपके साथ में बैठ के नहीं करूंगा। यस यस सर। बोला उसने ऐसा? 100% ट्रू सर। यस। देखो दिनेश जी, मजा है आपको अभी? इफ यू कनेक्ट द डॉट्स, मजा है ना? बिजनेस बने आप तो सुनो अब क्या होगा, सुनो, अभी ये बिजनेसमैन है, अब क्या होगा, अब इसकी गवर्नमेंट में लिटिगेशन होने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाएंगे। जीएसटी का मसला होना है ना, कहीं पे कोई डॉक्यूमेंट का अटक जाना, जल्दी क्लियरेंस ना मिलना, कोई सर्टिफिकेट का इश्यू जल्दी ना होना, ये सब चीजें क्या है? प्रॉब्लम विद द अथॉरिटी। समझ रहे बात? गवर्नमेंट रिलेटेड इश्यूज बढ़ जाएंगे। तो मानसी जी कंफर्म करना, नेक्स्ट टाइम आएगा तो इसके बारे में बताना, ठीक है, या फिर ग्रुप में डाल दो कि क्या इनके साथ ऐसा हुआ है, अननेसेसरी हुआ है? देखिए yes, क्या हुआ है बोलिए जरा सर। मतलब मे बी एग्जैक्टली ये चीज नहीं, उनका कोई व्हीकल मे बी वो हुआ था, अपलिफ्ट हुआ था, तो उसके रिलेटेड उन्होंने बहुत ज्यादा चक्कर लगाए और उनको बहुत बार बुलाया गया। अननेसेसरी इश्यूज हुए ना, अननेसेसरी तकलीफ हुआ जो नहीं होना चाहिए। यस सर, बट फाइनली दे गॉट इट, बट इट्स ओके। मतलब वो तकलीफ होगा, थोड़ा बहुत तकलीफ होते रहेगा। It is because of the E, closed E. E C के जैसा बनाता है, मतलब सोचो ना कितना लेवल का इशू है। सर ये क्वेश्चन थोड़ा सा इससे हटके है कि बीच बीच में कहीं कहीं कैपिटल राइटिंग में लिखा हुआ है, जैसे एक एक वर्ड या एक एक लेटर कैपिटल में आया हुआ है, तो उसके लिए इफ यू कैन आप ना वो साइज का चैप्टर कर लो, है ना? अभी तो मैं हम लोग क्लोज करेंगे आपका आज का लर्निंग। ओके सर। तो साइज के चैप्टर में ये टॉपिक डिस्कस हुआ है ऑलरेडी, वहाँ पे आप सीख जाओगे। तो अगला जो सेशन रहेगा दैट विल बी द ओपन क्वेश्चन आंसर सेशन, आप कुछ भी पूछ सकते हो। ओनली प्रॉब्लम इज आपका क्वेश्चन सही होना चाहिए, आपने पढ़ने के बाद आपको जो क्वेश्चन आया वो प्रश्न वहाँ पे होना चाहिए, ठीक है? तो आप कुछ भी, यू आर अलाउड टू आस्क एनी काइंड ऑफ क्वेश्चन नेक्स्ट टाइम। जो अभी तक पढ़ा है चैप्टर्स उसी में से क्वेश्चंस होंगे ना? कोई भी चैप्टर, यू नो, मतलब दैट इज अ ओपन क्वेश्चन आंसर सेशन, आई विल एक्सप्लेन एवरीथिंग। आपने अगर पूरा पढ़ा है तो कोई भी प्रश्न पूछो, आपने इतना पढ़ा है तो इतने से प्रश्न पूछो, अकॉर्डिंग टू यू। सो वी विल बी स्टडीइंग सैंपल्स आल्सो सो विल वी बी स्टडीइंग सैंपल्स आल्सो देन द नेक्स्ट क्लास? या विल डू सैंपल्स ऑफ स्टडी करेंगे, लेकिन एसएन 3 टू पर्सनल दिस टुडे एसएन टुडे व्हाट एसएन 3 सैंपल्स टू योर पर्सनल व्हाट्सएप? नहीं नहीं, मैं व्हाट्सएप ओपन करता हूं ग्रुप, वहाँ पे थोड़ा सेंसिटिवली काम करो, डोंट क्रिएट, ट्राई टू, 100 के ऊपर लोग है, 100 एंड प्लस, मतलब क्या 150 प्लस 170 लोग है अभी अपने ग्रुप में, है ना? तो 170 लोग अगर वहाँ पे
थोड़ा भी मिसकम्युनिकेशन हो जाएगा ना तो हेवॉक हो जाएगा. तो ट्राई टू मिनिमाइज द डिस्कशन इन द ग्रुप. वहां पे सिर्फ और सिर्फ हैंडराइटिंग का और सिग्नेचर का डिस्कशन करो. बाकी जो भी आपका पर्सनल क्वेरीज है ना, पुट इट इन द पर्सनल चैट. मुझको पर्सनली मैसेज भेज दो, मैं वहां पे आपको रिप्लाई दे दूंगा. ठीक है? नो, टुडे इट वाज क्लोज्ड, द ग्रुप वाज क्लोज्ड, सो आई सेंट इट टू योर पर्सनल. वो करूंगा ना, लास्ट टाइम देखो ना, कोई अलग ही कम्युनिकेशन चालू कर दिया था किसी ने. दैट इज व्हाई आई वाज. सर, योर नंबर इज ऑनलाइन ग्राफ ऑन. सी, अगर आपको देर आर टू मेनी, हाँ ऑनलाइन ग्राफ रहेगा. मैं ये नंबर देखो 9359577705, ये अपना इंस्टीट्यूट का नंबर है 9359577059. इस नंबर पे आप कभी भी कोई भी मैसेज डालोगे तो मेरी नजर में आता ही है ना. ऑफिस वाले भी देखते हैं, मैं लिखता हूँ यहाँ पे. टाइम 9359577059 ये नंबर है, मैंने मैसेज में डाल दिया है. तो ये नंबर पे आप कभी भी व्हाट्सएप करोगे तो मैं तो देखता हूँ इस नंबर पे व्हाट्सएप. बाकी ऑफिस वाले भी कभी कभी इस पे आपको रिप्लाई कर देंगे. पर जनरली आप जो कम्युनिकेशन है वो प्राइवेट करो, अगर वो टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, हैंडराइटिंग और सिग्नेचर से. ठीक है? आई मीन व्हाट अबाउट दिस ऑनलाइन ग्राफ फोन नंबर? What online graph number? 97690. No, don't put any communication to that. Put all the communication to this number. Okay. उसमें मैं कभी देखता हूँ कभी नहीं देखता हूँ, you know, it is kind of silent for most of the time. Okay. Yeah. Great. Okay, sir. Will get recording of this? Yeah, you will be getting recording on the, of this on our Facebook group. अभी जिन लोगों ने login नहीं किया website पे, please do the login. जिन लोगों ने फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया, प्लीज ज्वाइन द फेसबुक ग्रुप, क्योंकि वहां पे भी अलग से कम्युनिकेशन कुछ ना कुछ चलते रहता है. वहां पे आप लोग डिस्कशन कर सकते हो. अच्छा, बेस्ट आइडिया फॉर यू ऑल, पुट योर ऑल क्वेश्चन टू द फेसबुक ग्रुप. ओके, ये सबसे अच्छा है. फेसबुक ग्रुप पे आप डालो ताकि ना वो मिस कम्युनिकेशन ना हो. ऑल ऑफ यू पुट योर क्वेश्चन ऑन द फेसबुक ग्रुप. ओके, तो आई होप टूडेज यू लाइक टूडेज डिस्कशन. आपको काफी क्लैरिटी आया कैसे देखना है, राउंड शेप क्या होता है, स्ट्रेच डे क्या होता है, एक डी का स्टेम कैसे देखना है ना. काफी सारी क्लैरिटी आई रहेगी इसके साथ. आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड मोर देन व्हाट यू हैव. एक चीज बहुत अच्छा था जो आपने ई को रिलेट करके गवर्नमेंट जॉब से बताया और बाद में उसको बिजनेस से बताया ना, रिलेट करके, दैट वाज रियली अमेजिंग कि किस तरह से अगर हम बिजनेस में तो उसको हाई अथॉरिटी से रिलेट कर सकते हैं. दैट वाज रियली नाइस. थैंक यू सो मच. थैंक यू. यही स्किल है. समझो, आपको मार्केट में जो पेमेंट मिलेगा, पैसा मिलेगा, आपका मार्केट में नाम अच्छा होगा, लोग आपको अच्छा एनालिसिस बोलेंगे, उसका स्किल यह है कि आप सेम ट्रेड को लेके 10 अलग अलग एनालिसिस कर सकते हो. सेम चीज है, 10 तरीके से बताओ, इंसान खुश हो जाएगा कि क्या एनालिसिस है आपका, है ना. इंटरेस्ट आना चाहिए उसमें. यस, उसको मतलब जैसे हमने इनका किया था ना, मानसी गुप्ता का, तो खाना कैसे बनाएगी, डिजाइन कैसे करेगी, डिलीवरी कैसे करेगी, बच्चों के साथ कैसा व्यवहार करेगी, हस्बैंड के साथ कैसा व्यवहार करेगी, हस्बैंड मानसी जी का हस्बैंड कितना डरा रहता है उनसे. यू आर नॉट अवेयर, क्योंकि वो परफेक्शनिस्ट है ना, वो ऐसे देखेगी कि तूने ये क्या किया, ये यहाँ पे क्यों रखा है ना अंदर. एक्चुअली वो बातें बोलना जो शायद सिर्फ वही जानते हैं. करेक्ट, वेरी ट्रू. आई एम जस्ट किडिंग मानसी जी, बाय द वे. सर अभी भी घर वाले डरे ही रहते हैं, कोई बात नहीं. ये मेरे को क्यों पता, मैं बताता हूँ. मेरे घर में सेम सिचुएशन है. ठीक है? ओके सर. मैं हमेशा डरा रहता हूँ, आई नो हाउ यू आर ट्रीटिंग. ओके सर, सर वेरी नाइस डिस्कशन, रियली एंजॉयड. थैंक यू. सी यू देन. थैंक यू सर. शेयर योर फीडबैक, शेयर योर टेस्टिमोनियल, बिकॉज वी वांट टू प्रमोट इट मोर. तो जितना आप टेस्टिमोनियल शेयर करेंगे उतना मैं पॉपुलर करूंगा इस साइंस को, और उतने ज्यादा लोग अपने साथ इस डिस्कशन में शामिल हो जाएंगे. ओके, टेस्टिमोनियल्स कहां भेजना है सर? व्हाट्सएप कर दो इसी नंबर पे 9359 पे. ये रिकॉर्डिंग आपको फेसबुक ग्रुप पे मिलेगा. ओके, बाय. श्योर. थैंक यू. थैंक यू सर.